please keep your handbook, calculator, pens, and if possible, and you know, downloaded copy of the mixed design code also ready. Just be prepared with all your accessories. Okay, so coming to our speaker today, Mr. Mayur Bhandarkar is a BE civil engineer with an MBA in TQM. Currently, he is associated with Ultratech Cement Limited and Aditya Birla Group Cement Division, where he is working as a territory manager, technical customer solutions. His area of expertise is in concrete mix design by IS method, ACI method, and DOE method, in material testing as per IS codes, producing special concrete that is self-compacting concrete, lightweight concrete, high-performance concrete, pervious concrete, and colored concrete. During his stint of his career, which is spanning of over 15 years and more, he has been entrusted with various responsibilities such as to provide tech solutions to non-trade key customer and technocrats, to carry out the concrete mix design as per the client requirement, to give technical assistance to end user, that is individual house builder, to build beautiful and strong homes, monitor the ensure quality of on-site concreting services to customers. Before Ultratech, he was again associated with another very good brand, that is JK Lakshmi Cement Limited, again where he was into research and development in concrete industries, and he was thoroughly associated with carrying out of the concrete mix design. Mr. Bhandarkar is a life member of Gujarat Institute of Civil Engineers and Architect. He's also a life member of Indian Concrete Institute. So with that short briefing of Mr. Mayur, I will now straight away hand over without a further ado. So Mayur bhai, over to you. And all the students, please be very, very vigilant. And, you know, let's try to make it the most of this session, and let's try to learn as much as we all can. Thank you all. Over to you, Mayur bhai. Yes, ma'am. Am I audible clearly? Absolutely. Absolutely, you're audible. Yes. First of all, considering some bandwidth issue, after starting my presentation, I'll switch off my video. Okay? Yeah. Absolutely. Yes. So, good morning, friends. पहले तो जो मैडम ने मेरा इंट्रोडक्शन दिया है वो इंट्रोडक्शन इस तरह दिया है उन्होंने, ठीक है. बेसिकली मेरा इंट्रोडक्शन ऐसा है कि आई एम द एलडीए एल्यूमिना, मैं एलडी से पास आउट हूँ और आप में से ही एक हूँ ऐसा समझिए. तो आज का सेशन है वो सबसे पहले एक इंटरेक्टिव सेशन होना चाहिए, कंसिडरिंग अवर सिंसियरिटी, अवर सम एक क्या बोल रहे कि उसको सेल्फ. मैम मेरे को एक्सेस देना है, ये बार ब्लिंक हो रहा है. नहीं मैं भाई आपको कुछ नहीं देना, यू जस्ट कैरी ऑन, दैट वी विल हैंडल. यस, तो जिसको भी जो भी क्वेश्चंस होगा वो चालू में ही अपना अनम्यूट करके पूछ सकते हैं. कुछ भी आप मेरे को बीच में कोई भी क्वेश्चन है, कुछ आपको लग रहा है कि यहाँ पूछने लायक है तो आप पूछ सकते हो. आज का मेरा मोटिव ये है कि मेरे को आपको, आप सबको कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन का कंसेप्चुअल पूरा कॉन्सेप्ट बताना है, सिग्निफिकेंस बताना है, क्योंकि एज यू नो द कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन इज नॉट अ जस्ट अ मैथमेटिकल कैलकुलेशन, इट्स एन आर्ट. जैसे हम इसको जितना हम करेंगे, हीट एंड ट्रायल्स करेंगे, मेथड्स करेंगे, जितने भी ट्रायल्स कंडक्ट करेंगे, देन आफ्टर हम कोई कंक्लूजन पे पहुंचेंगे. तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये आप माइंडसेट बना लेना कि कंक्रीट मिक्स डिजाइन आपका एक सब्जेक्ट का एक पार्ट नहीं है, उसके ऊपर पूरी इंडस्ट्री चल रही है. और एज यू अवेयर द रेडी मिक्स कॉन्क्रीट इंडस्ट्री इज बेस्ड ऑन द एंटायर इंडस्ट्री बेस्ड ऑन द कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन कॉन्सेप्ट एंड सर्विसेज. ओके, तो स्टार्ट माय प्रेजेंटेशन मैम. यस मयूर भाई, यू कैन जस्ट शेयर योर स्क्रीन एंड आई विल लेट यू नो इफ योर स्क्रीन इज विजिबल. होप आई हैव एक्सेस द स्क्रीन. यस आई, या यू हैव. यस माय स्क्रीन इज विजिबल मयूर भाई, इट विल जस्ट, या एब्सोल्युटली इट्स परफेक्टली विजिबल. जस्ट एक दो स्लाइड रन डाउन करिए so that we will see के आपका स्लाइड शो कैसे दिख रहा है. मयूर भाई अभी आपका टाइटल स्लाइड दिख रहा है, जस्ट गो टू द सेकेंड स्लाइड. यस परफेक्ट मयूर भाई, प्लीज गो अहेड. देन वेलकम फ्रेंड्स, माई सेल्फ मयूर भंडारकर, आई एम लुकिंग आफ्टर टेक्निकल सर्विस डिविजन फॉर अहमदाबाद, गांधीनगर एंड खेड़ा डिस्ट्रिक्ट. बेसिकली माई वर्क इज ऑलरेडी मैंशन बाय मैम,
but my work is a technical customer solution. I provide the every type, each and every type of solutions to our customer. My customer segment is basically non-trade projects, builder segment, government clients, government big projects, bridges, and etc. Apart from these, I am looking after the technocrate, means architect, structural consultant, and project management consultant. Today's our topic is concrete mix design. As you know, the concrete mix design is not an I already said that concrete mix design is not a simple mathematical calculation. अगर आप इसको मैथमेटिकल कैलकुलेशन समझेंगे तो मैं आपको एक एक्सेल शीट शेयर कर दूंगा, आप जस्ट डेटा एंटर कीजिए, आपका डिजाइन रेडी हो जाएगा. पर एज यू नो द ये टोटल जो जितने भी हमारी इंडस्ट्रीज है, जितनी हमारी इंडस्ट्रीज है उसमें जितने भी मटेरियल्स है, इंक्लूड्स सीमेंट, स्टील, कॉन्क्रीट, ग्लास, पाइप, सारी चीज है वो एक, उसमें से कॉन्क्रीट के अलावा जितनी भी प्रोडक्ट्स है, जितनी भी, फिर वो सीमेंट हो, वो स्टील हो, वो ग्लास हो, या वो कोई पाइप फिटिंग्स हो, सारी चीज फैक्ट्री मेड है जो प्रिसाइज क्वालिटी कंट्रोल में, प्रिसाइज कंडीशन में ही बनती है. तो उनका जो बिहेवियर है इंडिविजुअल वो एकदम प्रॉपर है, वो प्रोडक्ट अपने लेवल पे खुद परफेक्ट है. बट कॉन्क्रीट इज अ वेरी वर्सेटाइल मटेरियल, इज वेरी, हम बोल सकते कि कॉन्क्रीट इज हाईली पेरिशेबल मटेरियल. तो कॉन्क्रीट एक ऐसी चीज है जो ऑन साइड कास्ट की जाती है, और ईच एंड एवरी इंग्रेडिएंट्स ऑफ कॉन्क्रीट इज बिहेव इन डिफरेंट कंडीशन. तो अगर मेरा कॉन्क्रीट में सीमेंट्स है, एग्रीगेट्स है, वाटर है, एडमिशर्स है, तो सारी चीज डिपेंड्स ऑन टाइम टू टाइम, डिपेंड्स ऑन वेदर, वो वेरी रहेगी. तो आज की मीटिंग का मेन मोटिव ये है हमारा कि हम सबसे पहले कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन, कॉन्क्रीट को अंडरस्टैंड करेंगे, वॉट इज कॉन्क्रीट, what is the significance of concrete, and then what is the mix design. Okay, sabse fir se ek request hai ke apne aap ko aap mute rakhna, agar kisi ko bhi koi bhi question ho to bejhijak aap unmute karke mere ko puch sakte ho. Okay, shall I start my presentation? Yes please my bhai, please. Yes, okay madam, ek dusra ek cheez khali batana hai, please? Jo ek general experience share kar raha hu sabse, क्या अगर हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म है जूम मीटिंग का, हाँ. तो उसमें क्या होता है कि हमको स्क्रीन पे सब लोग दिखते हैं, क्योंकि साथ में मेरा दूसरा टीवी भी स्टार्ट है तो उसमें मेरे को स्क्रीन दिखती है. किसी भी को भी कोई क्वेश्चन होता है वो हैंड रेस करता है, फिजिकली दिखता है मेरे को यहाँ पे स्क्रीन पे, और मैं उसको एड्रेस कर सकता हूँ. माइक्रोसॉफ्ट है, MS प्लेटफॉर्म पे हमको खाली स्क्रीन हमारी ही दिख रही है और कोई स्क्रीन नहीं दिख रही है. और दूसरा, जैसे मैडम ने मेरा क्वालिफिकेशन बताया तो वो मैंने किया है, लेकिन मैंने ज्योतिष शास्त्र का कोर्स नहीं किया है, तो मेरे को पता नहीं कि किसी के दिमाग में क्या चल रहा है. ठीक है, तो किसी को भी कोई भी क्वेश्चन हो तो इमीडिएट पूछ लेना आप अनम्यूट करके, वो इश्यू नहीं है. ओके, जी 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 माय स्टूडेंट, सो आई होप यू ऑल नो. हां, मेरा वॉइस एकदम क्लियर आ रहा है? कहीं पे भी आपको कुछ लगे कि कहीं कुछ फास्ट जा रहा है तो आप मेरे को बेझिझक बताइए. सिंस I am not a teacher, और मैडम का जो प्रेजेंटेशन स्किल होगा, जिस तरह टीचिंग स्किल होगा वैसा हमारा नहीं रहेगा, पर डेफिनेटली आई एम एड्रेसिंग टू मेनी इंजीनियर्स, स्ट्रक्चर कंसल्टेंट्स, साइट इंजीनियर्स, सो और कंडक्टिंग मेनी प्रेजेंटेशंस. तो हमारा जो प्रेजेंटेशन वर्किंग है वो मोर प्रैक्टिकल रहेगा कंपेयर टू थियोरेटिकल. ओके, आप जितना इस तरीके से आप समझाएंगे तो आई एम श्योर स्टूडेंट्स को बहुत बेनिफिट होगा. सो माई भाई, आई कैन अंडरस्टैंड MS टीम का जो एक लिमिटेशन है, नेक्स्ट टाइम वी विल डेफिनेटली सी कि अगर हम भी जूम पे प्लान आउट कर सकें. बट एज ऑफ नाउ, बिकॉज दिस इज अ मोस्ट कन्वर्जेंट प्लेटफॉर्म टू आर स्टूडेंट्स ऑल्सो, सो लेट्स गो अहेड माई भाई. And hope all students from 5th semester and 7th semester. Sorry? Majority of students from 5th semester or 7th? हमारे यहाँ students 5th semester में से भी है, 7th में से भी है, और ME के भी है. So right now currently you can see the strength is 100 students, which is now gradually increasing. So I floated it everywhere. So all those who are interested are going to join. And as of now, there is pura 100 ka strength already hai aapke class mein. Okay, ma'am. Okay. Thank you. Thanks a lot. So, matlab 5th, 7th aur master ke student hai. To concrete ko main initial se leke
फाइनल तक लेके जाऊंगा जहां पे वैल्यूएटेड कॉन्क्रीट रहेगा, मतलब वैरायटी ऑफ कॉन्क्रीट भी हम दिखाएंगे आज, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल डियर फ्रेंड, एज यू नो द कॉन्क्रीट इज नथिंग बट अ होमोजीनियस मिक्स ऑफ इनग्रीडियंट्स लाइक सीमेंट, फाइन एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट, वाटर एंड एडिटिव्स। एडिटिव्स माइट बी मिनरल और केमिकल्स, एंड इट्स एडिटिव्स विच इज एडेड इन द मिक्सचर, सो इट्स नोन एज एडमिक्सचर। तो कॉन्क्रीट एक वन टाइप ऑफ आर्टिफिशियल स्टोन विच इज क्रिएटेड बाय यू फ्रॉम ओरिजिनल स्टोन। ओके, एक कॉन्क्रीट एक ऐसी चीज है, एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको हम नेचुरल स्टोन से ही हम बना रहे हैं। तो नेचुरल स्टोन का प्रॉपर्टी क्या रहता है, कि वो इम्परमेबल रहेगा, डेंस रहेगा। तो दैट वही सारी क्वालिटी हमको हमारे कॉन्क्रीट में लानी है। तो वंस अगेन आई एम रिपीटिंग, द कॉन्क्रीट इज नॉट जस्ट एडिंग ऑफ सीमेंट एडमिक्सर, और ये एडमिक्सर इज नथिंग बट अ होमोजीनियस मिक्स। प्रिसाइसली आई एम सेइंग द कॉन्क्रीट इज होमोजीनियस मिक्स विच कंटेन्ड सीमेंट, फाइन एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट, वाटर एंड एडमिक्सर। एडमिक्सर मे बी मिनरल और केमिकल। एडमिक्सर क्या है ये भी हम डीप में थोड़ा डिस्कस करेंगे आज, बट बेसिक प्रॉपर्टी क्या है ये सबकी। तो एज यू नो द सीमेंट इज बेसिकली बाइंडिंग नेचर, वो वन टाइप ऑफ ग्लू है। फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, सीमेंट में इंडिविजुअल कोई स्ट्रेंथ नहीं है, सीमेंट अकेला कुछ नहीं कर पाएगा जब तक उसमें वाटर एड नहीं होगा। तो वॉट इज द वर्क ऑफ वॉटर, तो वॉटर इज बेसिकली हाइड्रेट द सीमेंट फर्स्ट, एंड सेकेंड द वर्केबिलिटी ऑफ एंटायर स्ट्रक्चर, एंटायर कॉन्क्रीट। थर्ड वन कोर्स एग्रीगेट, तो कोर्स एग्रीगेट इज बेसिक बिल्डिंग कॉम्पोनेंट जो स्ट्रेंथ में हमारा कंट्रीब्यूट करते हैं एंड वॉल्यूम प्रिसाइज कर रहे हैं। और फोर्थ इज द फाइन एग्रीगेट। फाइन एग्रीगेट मीन्स सैंड इज अ मोर्टार और ग्राउट फिल द वॉइड्स एंड बाउंडिंग द एंटायर स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्क्रीट। तो ये तीन, ये जो सीमेंट, वाटर, कोर्स एग्रीगेट, फाइन एग्रीगेट, ये बेसिक कॉम्पोनेंट है, उसमें हम एडमिक्सर्स ऐड करेंगे तो हमारी बहुत सारी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, प्रॉपर्टी है कॉन्क्रीट की, वो चेंज हो सकती है। तो एज पर इंडस्ट्री आपको सबको पता होगा कि कॉन्क्रीट कहीं पे भी कास्ट हो उसकी तीन बेसिक प्रॉपर्टी रहती है। फर्स्ट इज अ स्लम्प, सेकेंड इज अ सेटिंग, एंड थर्ड इज अ स्ट्रेंथ। इन अवर इंडस्ट्री वी से द 3S प्रॉपर्टी, मतलब ईच एंड एवरी कॉन्क्रीट हैविंग द प्रॉपर स्लम, प्रॉपर सेटिंग टाइम एंड प्रिसाइज स्ट्रेंथ। कहीं भी आप कॉन्क्रीट ले लीजिए, अगर ये तीन प्रॉपर्टी उसमें रहेगी और बेस्ड ऑन द चेंजिंग ऑफ दिस प्रॉपर्टी वी जनरेट, वी प्रोड्यूस द डिफरेंट टाइप ऑफ कॉन्क्रीट। इफ आई से अगर मेरा पाइल फाउंडेशन है तो मेरा स्लम हाई रहेगा। अगर सबको पता है किसी ने साइट विजिट किया हो तो पाइल फाउंडेशन में स्लम हाई रहेगा। अगर मेरा ट्रेपेजोइडल फुटिंग होगा तो मेरा स्लम कम रहेगा। तो अगर मैं स्लम को रेगुलेट कर रहा हूँ, प्लस माइनस उसको फ्लक्चुएट कर रहा हूँ, तो मेरा कॉन्क्रीट का प्रॉपर्टी भी चेंज हो जाएगा। वाइस वर्सा, अगर मैं सेटिंग टाइम, अगर मेरे को कोई कंस्ट्रक्शन ऐसा करना है जहाँ पे वाटर टेबल हाई है तो वहां पे मेरा सेटिंग टाइम फास्ट होगा। अगर कोई जगह पे ऐसा है कि मेरा लेट डिस्टेंस ज्यादा है, मैं कॉन्क्रीट प्रोड्यूस कर रहा हूँ एक जगह पे और मेरा कॉन्क्रीट प्लेसिंग हो रहा है आफ्टर 2.5 आवर, तो वहां पे मेरा सेटिंग टाइम रेगुलेट होगा। कोई कहां पे ऐसा है कि मेरे को स्ट्रेंथ है वो अर्ली चाहिए, मतलब हाई स्ट्रेंथ चाहिए कॉन्क्रीट, तो उसके लिए भी मेरे को कुछ ना कुछ एडमिक्सर ऐड करना पड़ेगा। तो यस मैम, हेलो, हेलो, ओके, हेलो, तो न्यू एज कॉन्क्रीट नीड्स यूज ऑफ स्पेशल मटेरियल इन एडिशन टू अबोव, मतलब जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कि स्लम सेटिंग एंड स्ट्रेंथ, ये जो प्रॉपर्टी है उसको रेगुलेट करने के लिए और एनहेंस द सर्टेन प्रॉपर्टी वी हैव टू ऐड द एडमिक्सर। एडमिक्सर आर मेनली टू टाइप्स, मिनरल एंड केमिकल। मिनरल एडमिक्सर जनरली पाउडर फॉर्म में रहते हैं और दे कंट्रीब्यूट द स्ट्रेंथ ऑफ कॉन्क्रीट, बिकॉज एज यू नो द एज पर IS 456 हम 450 kg पर क्यूबिक मीटर से ज्यादा हम सीमेंट ऐड नहीं कर सकते, तो उसके लिए हमको मिनरल एडमिक्सर ऐड करना पड़ेगा लाइक फ्लाइश, GGBS, अल्कोफाइन, मेटाक्योलिन, सिलिका फ्यूम, एल्यूमिनियम सिलिकेट एक्सेट्रा।
ये सारे मिनरल एडमिशन है जो स्ट्रेंथ में कंट्रीब्यूशन देते हैं. केमिकल एडमिशन मेनली लिग्नो बेस, सल्फोनेटेड नेफ्थालिन फॉर्मल्डिहाइड बेस, पॉलीकार्बोक्सिलिन इथिलीन बेस एंड ग्लेनियम बेस. तो केमिकल एडमिशन रेगुलेट द सेटिंग टाइम एज वेल एज द स्लंप ऑफ कॉन्क्रीट, मतलब वर्केबिलिटी एंड सेटिंग टाइम को ये रेगुलेट कर सकते हैं. तो विदाउट एडमिशन कोई कॉन्क्रीट पॉसिबल है ही नहीं. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर हम जो कॉन्क्रीट बना रहे हैं अगर उसमें एडमिशन नहीं है तो वो कॉन्क्रीट प्रॉपर है ही नहीं. उसमें सर्टेन परसेंटेज एडमिशन होना ही चाहिए, अदरवाइज वो जो उसका होमोजिनिटी है, जो मिक्सिस है, वो इतना प्रॉपर नहीं रहेगा. तो जैसे मैंने बताया कि कॉन्क्रीट जो हम नॉर्मल यूज कर रहे हैं, जो नॉर्मल कॉन्क्रीट है, उसमें हम केमिकल एडमिशन प्लस मिनरल एडमिशन ऐड करेंगे तो कुछ इस तरह का कॉन्क्रीट आपको दिखेगा, जिसको हम इम्प्रूव कॉन्क्रीट बोलते हैं. इट्स अ इम्प्रूव कॉन्क्रीट हैविंग द प्रॉपर होमोजिनिटी मिक्स and all other characteristics or other property which desired or required by us. The admixture mechanism, admixture कैसे work करता है? आपको लगता है कि हम admixture डाल रहे हैं तो admixture कैसे work करेगा? तो ये slide मैंने यहाँ पे रखा है. admixture का पूरा एक separate presentation है कि how admixture works and what is the construction chemical में admixture का importance क्या है. पर अगर मैं उसको दो part में divide कर दूँ तो admixture work as a dispersant एंड द रिटार्डिंग इफेक्ट. मैं इसको अलग तरीके से अगर बताता हूँ आपको कि जिस तरह ऑपरेशन थिएटर में डॉक्टर एनेस्थेसिया का डोज देता है पेशेंट को और उसको पता चलता है कि ये डोज देने के बाद कितने टाइम तक मेरा ऑपरेशन होगा, उसके बाद कितने टाइम को वो मरीज खड़ा हो सकता है, पेशेंट खड़ा हो सकता है, तो उसके हिसाब से वो डोजेस देगा. सेम एडमिशन ये वर्क करता है कॉन्क्रीट में कि इनिशियली वो स्लम्प उसका स्लंप बढ़ाएगा, मतलब वर्केबिलिटी बढ़ाएगा, देन आफ्टर वो रिटार्डिंग इफेक्ट करेगा, मतलब कंक्रीट को एज इट इज वो जो उसका इनिशियल स्लंप है उससे एक डेढ़ घंटा दो घंटे तक उसको एज इट इज रखेगा. दैट्स द मैकेनिज्म ऑफ एडमिशन. तो एज यू एज आई ऑलरेडी से एडमिशन इन मेनली टू टाइप्स, मिनरल एंड केमिकल. मिनरल एडमिशन क्या है? तो मिनरल एडमिशन मैंने बताया कि इट्स कंट्रीब्यूटेड इन द स्ट्रेंथ ऑफ कॉन्क्रीट. तो हाउ इट्स वर्क, तो सिंपल है. मैं एक एग्जाम्पल आपको जो अभी बता रहा हूँ कि सीमेंट में इंडिविजुअल कोई स्ट्रेंथ नहीं है. मैंने पहले भी बोला कि सीमेंट इंडिविजुअल कुछ काम नहीं कर सकता जब तक उसमें वाटर ऐड नहीं होगा. और जैसे वाटर उसमें ऐड होता है एक केमिकल रिएक्शन होता है जिसको बोलते हैं हीट ऑफ हाइड्रेशन, और जो प्रोडक्ट्स निकलता है सॉलिड प्रोडक्ट्स उसको बोलते हैं सी एस एच जेल, मीन्स कैल्शियम सिलिकेट हाइड्रेट. एक जेल बनता है और जेल फॉर्मेशन से स्ट्रेन अपना सीमेंट में स्ट्रेन गेन होना स्टार्ट होता है, पर साथ साथ में एक बाय प्रोडक्ट निकलता है जिसको बोलते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. और ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज इंडिविजुअली वो कॉन्क्रीट में रहेगा, उसका कोई रिएक्शन नहीं होगा अगर उसमें हमने कोई एडमिक्सर नहीं डाला है, मिनरल एडमिक्सर. अगर हम उसमें फ्लाइश, जीजीबीएस, सिलिका फ्यूम, एल्युमिनियम सिलिकेट ऐसा कोई भी एडमिक्सर ऐड करते हैं मिनरल एडमिक्सर, देन सेकेंडरी रिएक्शन होता है जो सिलिका के साथ होगा और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट करके सी एस एच जेल बनाएगा. तो एज यू अवेयर कि सी एस एच जेल से ही स्ट्रेंथ आएगा, तो मोर ऑफ सी एच एस जेल आर प्रोड्यूस एंड द मैट्रिक्स बिकम्स मोर डेंस इम्परवियस, मीन्स कॉन्क्रीट होमोजीनियस होगा तो ही वो डेंस और इम्परवियस बनेगा. एंड द रेजिस्ट टू द एक्सटर्नल इफेक्ट ऑल्सो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड gets depleted in the process and it's not available to chloride sulfate moisture to form expansive salt and create lower heat of hydration. Just one minute, sorry, ek urgent call hai, ek minute. तो कॉल चालू रहेगा, थोड़ा बेयर कीजिए मेरे साथ. जो मैंने बताया कि एडमिक्सर एसेंशियल है सीमेंट में, सी एस एच जेल बनेगा, कोई भी सीमेंट होगा, कोई भी कॉन्क्रीट होगा, तो सीमेंट में वाटर ऐड होने के बाद कैल्शियम सिलिकेट हाइड्रेट ये जेल फॉर्मेशन होगा, साथ में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो एक बाय प्रोडक्ट की तरह वो
कॉन्क्रीट में रहेगा. एंड नाउ इफ आई एम एडिंग एनी मिनरल एडमिशर देन सीएसएच जेल अगेन वर्क करेगा. तो आपको सबको पता होगा कि ओपीसी में ये जेल वन टाइम बनेगा, पीपीसी में ये एन नंबर ऑफ टाइम बनता है क्योंकि पीपीसी में हम फ्लैश ऐड कर रहे हैं. तो अभी मैं आपको जो बता रहा हूँ वो कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन से पहले ये कॉन्टेक्स्ट इसलिए सेट कर रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि कॉन्क्रीट क्या है, कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन क्या है और हर एक चीज का क्या इंपॉर्टेंस है. तो अगर मिनरल एडमिशन हम ऐड नहीं करेंगे तो हम हायर ग्रेड कॉन्क्रीट में नहीं जा पाएंगे. दैट्स व्हाई रिक्वायर द फ्लाइज जीजीबीएस मेटाक्योलिन सिलिका फ्यूम एल्यूमिनियम सिलिकेट्स ऑल मिनरल एडमिशन आर रिक्वायर्ड टू गेन द हायर स्ट्रेंथ और एचपीसी हाई परफॉर्मेंस कॉन्क्रीट. पैसा वर्जा मिनरल एडमिशन है उसकी भी एक सर्टेन लिमिट्स है जो मैंने आप लोगों को क्यों उनको यूज किया जाता है क्योंकि एज पर आईएस 456/2000 द मैक्सिमम सीमेंट कंटेंट शुड नॉट बी मोर देन 450 केजी पर क्यूबिक मीटर. अदरवाइज क्या होगा कि अगर 450 केजी से अगर मेरा ओबीसी सीमेंट बढ़ जाता है या मेरा टोटल सीमेंट कंटेंट बढ़ रहा है तो क्रैक्स आने का चांसेस ट्रिमेंडस हो जाएगा और अपना जो स्ट्रक्चर है इटसेल्फ वो माइनर क्रैक्स डेवलप कर देगा और उसके चलते मेरा स्ट्रक्चर का ड्यूरेबिलिटी भी डाउन हो सकता है. तो जनरली क्या होता है कि मिनरल एडमिशन हम अलग अलग परसेंटेज में ऐड करते हैं. उसका भी आईएस ने एक इंफॉर्मेशन दिया है कि गाइडलाइन दिया है कि इससे ज्यादा हम एडमिशन यूज नहीं कर सकते. यस ऑलरेडी आई सेड के फ्लाइज जीजीबीएस टेंड्स टू ग्राउंड ग्रैनुलेटेड ब्लास्ट फर्नेस स्लैग. फ्लाइज आप सबको पता होगा फ्लाइज कहां से आता है. तो कोल का जो हम डिसइंटीग्रेशन होता है उसमें से जो प्रोडक्ट्स आता है जिसको गुजराती में और हम बोलते हैं रखिया. तो इट्स नॉट रखिया, इट्स बेसिकली एचआरएस मटेरियल मींस हाईली रिएक्टिव सिलिका. जिसमें हाईली रिएक्टिव सिलिका रहेगा वो मटेरियल हमको एज ए पोजोलिक इफेक्ट देगा और कॉन्क्रीट में वो यूज हो सकता है. और जीजीबीएस है वो सेम इज अ बाय प्रोडक्ट ऑफ स्टील प्लांट आयन ओर. देन सिलिका फ्यूम्स एंड मेटाक्योलिन. मेटाक्योलिन इज अ चाइना क्ले. यस केमिकल एडमिक्सचर. तो केमिकल एडमिक्सचर is mixed with water and then added at the last 1 minute in concrete mixture. Mostly the dosage of chemical admixture depends upon the type of cement required, the property of concrete. Yes, जो मैंने पहले बताया कि आपको अगर setting time regulate करना है तो आपको admixture add करना पड़ेगा. आपको अगर मेरा workability में change लाना है, slump change plus minus करना है तो मेरे को admixture add करना पड़ेगा. लेकिन कितना, तो ये जो एडमिक्सर का पूरा गेम है, एडमिक्सर का हम सेपरेट अलग से सेशन भी ले सकते हैं कि व्हाट इज एडमिक्सर एंड द प्रॉपर्टी ऑफ एडमिक्सर. तो एडमिक्सर डालने के बाद उसका कंक्रीट का बिहेवियर चेंज हो जाएगा और उसमें कितना डालना है उसका भी स्पेसिफिकेशन कोड ने हमको दिया है. विदाउट एडमिक्सर मतलब विदाउट केमिकल एडमिक्सर, मोर प्रिसाइजली सेड विदाउट केमिकल एडमिक्सर कोई भी कॉन्क्रीट बन नहीं पाएगा. स्पेशली रेडीमिक्स कॉन्क्रीट में आप कोई भी आरएमसी प्लांट देख लो तो उसमें विदाउट केमिकल एडमिक्सर आपका कॉन्क्रीट बन नहीं पाएगा क्योंकि आपको कॉन्क्रीट प्रोडक्शन एक जगह पे है और कॉन्क्रीट का प्लेसिंग दूसरे प्लेस पे है. तो इट्स डिपेंड्स ऑन द टाइम. अगर मेरा कोई साइट 5 किलोमीटर में है तो इट्स नॉट इम्पोर्टेंट कि आपका डिस्टेंस कितना है, इम्पोर्टेंट ये है कि आपका टाइम कितना जा रहा है. अंडरस्टूड व्हाट आई एम सेइंग. अगर मैं अहमदाबाद की बात करूँ, अगर मेरा प्लांट का लोकेशन एक्स है और वहां से 10 किलोमीटर साइट है तो मेरा डोजेज एक्स वाई जेड रहेगा. तो इट्स नॉट डिपेंड्स अपॉन द किलोमीटर बट कितने टाइम में मेरा 10 किलोमीटर रीच हो रहा है मेरा ट्रांजिट मिक्सर. अगर मैं बॉम्बे की बात करूं तो सेम 10 किलोमीटर के लिए मेरा डोजेज बढ़ सकता है. तो केमिकल एडमिक्सर का इंपॉर्टेंस है टाइम के साथ, नॉट विद डिस्टेंस. तो ये भी हम आगे मिक्स डिजाइन में देखेंगे. तो मेनली केमिकल एडमिक्सर इज डिवाइडेड इन 4 पार्ट्स. LS मीन्स लिग्नोसल्फोनेटेड, सल्फोनेटेड मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड्स, सल्फोनेटेड नेप्थालीन फॉर्मल्डिहाइड्स एंड एक्रिलिक पॉलीमर्स एंड पीसी. नाउअडेज मोस्ट ऑफ नाउअडेज रनिंग प्रोडक्ट इज SNF, मिड पीसी मतलब पीसी का एक डाउन वर्जन है. एंड देन आफ्टर द मोर प्रिसाइज सेइंग के पॉलीकार्बोक्सिलिन इथिलीन. तो ये हाई ग्रेड में यूज होता है. उससे ऊपर जो मैंने एडवांस में आपको इनिशियल बताया था कि ग्लेनियम. तो ग्लेनियम इज अ हायर प्रोडक्ट विच इज यूज फॉर HCC मीन्स सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कॉन्क्रीट और सेल्फ कंसोलिडेटेड कॉन्क्रीट. ओके As I already said, the IS 1062-2019, the recommended dosage for the mineral admixture, particularly in high strength mix, the flash is the recommended dose as per IS for flash is 15-30%, GGBS 25-50%, metacolin 5-15%,
and silica fumes 5 to 10%. Means if you produce a concrete with fly ash, you cannot add more than 30% or replace the cement more than 30% in concrete. However, in cement we add the fly ash content up to 35 as per IS 269/2015. Clear? Now main the objective of concrete mix design. Yes, you said anything? Hello? Does anybody has anything to ask? Prashant, Abhita, could you please disable your mic? Yes, Mayur bhai, please go ahead. Okay, ma'am. Ek call khali hai, main attend kar leta hu, ma'am, urgent call hai. Yes, my bhai, no issues. Guys, I would request that all of you, if you have anything to ask, please put it in the chat box. I will represent it on your behalf. Of course, end mein hum Q&A session kholenge, tab aap log mic pe apna question Mayur sir ko pooch sakte hain. Apart from that, during the presentation, if you have anything, please put it in the chat box. Okay. Yes, ma'am. Okay. And I will be also sharing the feedback link at the end of the session. Okay. Yes, my wife. Yes, aapka awaaz thoda distort ho raha tha beech mein. ओके मैम, मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ. ओके ओके फ्रेंड्स, आप सबने दे दिया. ओके फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट विथ अवर मेन ऑब्जेक्टिव कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन. तो ऑब्जेक्टिव ऑफ कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन इज ऑलरेडी डिफाइंड बाय द कोड, और मैं वही वर्ड टू वर्ड आपको बता रहा हूँ कि प्रपोजनिंग ऑफ कॉन्क्रीट मिक्स टू अराइव एट द मोस्ट इकोनॉमिकल प्रैक्टिकल कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट इन्ग्रीडियंट्स टू प्रोड्यूस कॉन्क्रीट विच विल सेटिस्फाई द परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट्स अंडर स्पेसिफाइड ड्यूरेबिलिटी एंड ग्रेड ऑफ रिक्वायर्ड एट साइट कंडीशन. को ये बता रहा है कि आपको मिक्स प्रोपोजिशन इस तरह करना है कि वो एक इकोनॉमिकल हो, मतलब ऑप्टिमिस्टिक हो, प्रैक्टिकल कॉम्बिनेशन होना चाहिए एज पर साइट कंडीशन एंड ड्यूरेबिलिटी, उसका वर्केबिलिटी एंड परफॉर्मेंस होना चाहिए. अगर मैं थोड़ा उसको गुजराती में कहूँ या एक सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो उसको ऐसा बोल सकते हैं कि कॉन्क्रीट कैसा होना चाहिए. गुजराती बताने खबर छे ने? All students from almost all students from Gujarat. तो कॉन्क्रीट ऐसा बोलते हैं कि सारू, सस्तू, मजबूत अने टकाऊ. इसी का मैंने एक सिंपल वर्जन कर दिया है. सारू मतलब बेस्ड ऑन साइड कंडीशन, उसको अच्छा लगना चाहिए, उसका जो रिक्वायरमेंट है, वर्केबिलिटी है, वो होना चाहिए. सस्तू मतलब इकोनॉमिकल. कॉन्क्रीट मिक्सन का इंपॉर्टेंस क्या है वो मैं आगे आपको बताऊंगा, कैलकुलेशन में पता चलेगा कि व्हाई इट्स रिक्वायर्ड इकोनॉमिकली. अदरवाइज व्हाट्स हैपन कि अगर मैं सीमेंट ज्यादा डाल दूंगा तो वो वायबल नहीं होगा. भले मेरा कॉन्क्रीट बेस्ड होगा लेकिन इकोनॉमिकली वो इतना एक्सपेंसिव हो जाएगा कि वो साइट पे हम प्रैक्टिकली डाल ही नहीं पाएंगे. मजबूत, जितनी भी हमको स्ट्रेंथ चाहिए, जितनी भी डिजायर हमारी स्ट्रेंथ है, टारगेट स्ट्रेंथ है, वो तो आनी ही चाहिए. अदरवाइज हमारा कॉन्क्रीट भी फेल हो जाएगा, स्ट्रक्चर भी हमारा फेल हो जाएगा. एंड फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट इज ड्यूरेबल. ड्यूरेबिलिटी That's why required because any mix design is conducted. उसका कोई precise code नहीं है कि आपके कितने साल के लिए हम design कर रहे हैं, पर ideally it should be 35 to 50 year. हम जो भी design करें 35 year के बाद उसको maintenance required होता है. तो हम जो भी design करो उसको इस तरह बनाए कि वो maximum durable रहे, उसमें कोई maintenance की आवश्यकता ना रहे in certain months after certain year. Concrete mix design in mainly two parts. One is nominal mix proportion and second is design mix.
Nominal mix is based on the volume mix. The wide use of concrete as construction material has led to the use of mixes for fix the proportional which ensure adequate strength, such as mix known as the nominal mix. सिंपल मैं उसको बताऊं तो तगारी सिस्टम में जो वॉल्यूम बेस होता है वो वॉल्यूमेट्रिक है और जो हम आज करने वाले वो है डिजाइन मिक्स वो वेट बेस रहेगा. मिनिमम ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट एज पर आईएस इज M20 फॉर आरसीसी एंड M20 से ऊपर के जो कोड है उसके लिए मिक्स डिजाइन रिक्वायर्ड है. एज आई सेड के नॉमिनल मिक्स इज मीन्स M10 तो M10 को हम डिफाइन कैसे करेंगे तो 1:4 और 148 उसका वॉल्यूमेट्रिक प्रोपोर्शन है. मींस 1 पार्ट सीमेंट 4 पार्ट एग्री अपना फाइन एग्रीगेट एंड कोर्स एग्रीगेट 8 पार्ट. सेम M15 1 पार्ट सीमेंट 2 पार्ट्स फाइन एग्रीगेट 4 पार्ट्स कोर्स एग्रीगेट. M20 1, 1.5 and 3 ये हो गया हमारा नॉमिनल मिक्स. एंड डिजाइन मिक्स में दो हमारे पार्ट्स है ऑर्डिनरी कॉन्क्रीट स्टैंडर्ड कॉन्क्रीट एंड हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट. एज पर न्यू अबटमेंट ऑफ IS 456 2000 In 2015, they are mentioned this category. Yes, this category. The ordinary concrete means M10, M15, M20 is known as the ordinary concrete. Be listen carefully and precise what I'm saying. Ordinary concrete means M10, M15, M20 is known as ordinary concrete. Standard concrete starts from M25 to M60. अगर मैं मार्केट की बात करूं तो मार्केट में M40-45 आपको जनरली दिखने को मिलेगा. तो एज पर IS दे ऑल आर स्टैंडर्ड कॉन्क्रीट्स नॉट हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट. हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट मीन्स द कॉन्क्रीट हैविंग द स्ट्रेंथ M65 एंड अबो M100 अप टू M100 नोन एज द हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट. अब मेजर जो चेंजेस हमारे IS में है उसका मैं थोड़ा आपको ब्रीफ दे दूं. एज पर इनिशियली कोड था एज पर IS 1022 1968 ये कोड सबसे पहले पब्लिश हुआ था. उसमें बहुत सारे लेक्यूनास थे इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेंथ इन टर्म्स ऑफ वर्केबिलिटी बिकॉज वो टाइम में इतना कॉन्क्रीट का मॉडिफिकेशन नहीं हुआ था इतना रिक्वायरमेंट नहीं था जितना आज है. तो IS 1022 1978 उसके बाद 2003 में रिवाइज हुआ. Then after 2009 and finally 2019. So 2019 is a good code having the 5 sections. One is general context for mixed design. Second is for ordinary and standard grade of mixed design means up to M60. Then after the high strength grade of concrete M65 and above. The section 4 is self compacting concrete. Friends, मैं आपको बताना चाहूँगा कि self compacting concrete के लिए कोई IS code नहीं है. इंडिविजुअल कोई IS कोड नहीं है. खाली मिक्स डिजाइन में सर्टेन कैलकुलेशन के लिए सर्टेन एजम्पशन के लिए कोड में इस बार इसको इंट्रोड्यूस किया है. फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट हाल में करंटली भी हम यूरोपियन गाइडलाइन से ही उसको डिजाइन करते हैं. जहां पे भी आप कंक्रीट देखोगे वो यूरोपियन गाइडलाइन है FNARC से ही वो डिजाइन होता है. Then section 5 is more for mass concreting. Mixed proportion producer for high strength concrete for M65 and above. And second जो change है mixed design code में वो है target mean strength. हम देखेंगे target mean strength क्या है, characteristic compressive strength क्या है वो देखेंगे. Then after एक major जो change है वो है air entering agent का, वो भी हम आगे देखेंगे कि क्या change है. तो basically ये slide इसलिए रखी है यहाँ पे कि कोड में जो जो नए चेंजेस आए हैं वो भी हमने आज इनकॉर्पोरेट किए हैं. और आज हम जो मिक्स डिजाइन करने वाले हैं वो M40 ग्रेड ऑफ कंक्रीट का है. आप सॉरी ऑलरेडी ग्रेड का भी आइडिया आ जाएगा एंड स्टैंडर्ड ग्रेड का भी आइडिया आ जाएगा. यस नाउ वी शिफ्टेड टू अवर मेन पार्ट कंक्रीट मिक्स डिजाइन. जैसे मैडम ने आपको बताया आप नोट पेन अपने साथ रखिए, आपको जो भी कैलकुलेशन करना है आप इसके साथ कर सकते हैं. लेकिन फॉर इंफॉर्मेशन ये प्रेजेंटेशन में आपसे मतलब थ्रू पूनम मैडम मैं आपको शेयर कर ही दूंगा तो हर एक चीज आपको नोट करने की जरूरत नहीं है. लेकिन यस जो इम्पोर्टेंट पैरामीटर है जो इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजी है उसका सिग्निफिकेंस क्या है उसका रिलेवेंस क्या है और मिक्स जन लोग कैसे हमको हेल्प कर सकता है या हमारा कैलकुलेशन चेंज कर सकता है वो हर एक चीज मैं बताऊंगा वो आप प्रिसाइसली नोट डाउन करना. रही बात प्रेजेंटेशन की तो प्रेजेंटेशन आपसे शेयर किया जाएगा तो डोंट वरी कि आपको ये नहीं मिलेगा, स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है ना आपको कुछ लिखने की जरूरत है. ओके
Shall I start with हम start with our mixed design concept. तो कोई भी साइड पे आप मिक्स डिजाइन अभी साइड में रखिए, मैं आपको सिंपल बताऊं कि आप अगर आप कोई भी साइड पे जाएंगे तो सबसे पहले क्या होगा, आपका क्लाइंट, आपका जो भी क्लाइंट है, गवर्नमेंट क्लाइंट है, प्राइवेट क्लाइंट है या कोई इंस्टीट्यूट है, वो आपको सबसे पहले बताएंगे और यू रिप्रेजेंट योर सेल्फ इन बिहाफ ऑफ कंपनी, यू आर द क्वालिटी इंजीनियर. तो सबसे पहले आपको क्या बताएंगे, सबसे पहले वो बताएंगे कि हमको जो डिटेल उनको चाहिए और मिक्स डिजाइन के लिए जो डिटेल आपको भी चाहिए, वो दोनों पहले तो मैच होना चाहिए. Means whatever data required for mixed proposal is already some data is given by your client. Means grade of designation, मतलब कौन सा grade है वो आपको client बताएगा. What type of cement you are supposed to use, वो भी client आपको बताएगा. Maximum aggregate size आपका क्या रहेगा, वो भी आपको client से ही पता चलेगा. Then after based on your calculation you find the minimum cement content, maximum water cement ratio, कौन सी exposure condition में अपने को काम करना है वो भी हम देखेंगे. मैक्सिमम टेम्परेचर क्या रहेगा वो भी हमको कंसिडर करना है. कौन से टाइप से हमको ट्रांसपोर्टेशन करना है, प्लेसिंग क्या करना है, किस तरह से प्लेसिंग करेंगे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट करेगा. और कौन से टाइप के आप एडमिशन यूज कर रहे हो, तो ये जनरल थिंग्स है. सबसे पहले हमको फाइनल करनी है कि हम जो जिस ग्रेड के लिए डिजाइन कर रहे हैं उसमें ये बेसिक ट्रिक्स तो रहनी चाहिए. तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि वेरियस एक्सपोज कंडीशन. फ्रेंड्स मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल दे रहा हूँ कि अगर कोई एलएनटी का कोई काम चल रहा है या कोई एक्स कंस्ट्रक्शन कंपनी का काम चल रहा है और उसमें दो लोग, आप दो फ्रेंड हो, उसमें आप ज्वाइन हो चुके हो एज ए क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर. एक का प्रोजेक्ट अहमदाबाद में चल रहा है और दूसरे का प्रोजेक्ट चल रहा है आपका धौलेरा में या कोस्टल एरिया में चल रहा है, तो दोनों जगह पे आपका मिक्स डिजाइन सेम नहीं होगा. दोनों जगह पे आपका बेसिक कंडीशन चेंज हो जाएगा कि आपका एनवायरमेंट कैसा है. तो एज पर आईएस 456/2000 there are mainly five types of environment, mainly defined as mild, moderate, severe, very severe and extreme. Mild condition मतलब ऐसी exposure condition है कि कहाँ पे concrete में जो weather changes से इतने नहीं होंगे, normal जो ठंडी थोड़ी रहेगी, गर्मी रहेगी, बारिश थोड़ा रहेगा, तो जो coastal area में जो phenomena रहेगा वो phenomena mild में नहीं रहेगा. Example मैं अहमदाबाद की बात करूँ तो अहमदाबाद इज कंसिडरिंग माइल्ड एज वेल एज समटाइम्स इन मॉडरेट. तो मॉडरेट कंडीशन में क्या रहेगा कि मॉडरेट कंडीशन में कॉन्क्रीट एक्सपोज टू, मतलब सडनली रेन भी हो सकता है, वहां पे कोई केमिकल रिएक्शन भी होगा, इंडस्ट्री है, तो अहमदाबाद सिटी है तो कंसिडर इन मॉडरेट एनवायरमेंट. सीवियर कंडीशन वो है कि जहाँ पे सडनली वेटिंग कंडीशन रहेगी, ड्राइंग कंडीशन रहेगी और कोस्टल एरिया जो है इट्स कंसिडर एज ए सीवियर कंडीशन. वेरी सीवियर एंड एक्सट्रीम कंडीशन इज अ कंडीशन वेयर द टाइडल जोन है, जहाँ मतलब नियर टू सीएम कंस्ट्रक्शन हाईली रिएक्टिव सॉइल में, सॉइल में मतलब एग्रेसिव सॉइल और सब सॉइल वाटर, एफ्लुएंट वाटर है, तो ऐसी जगह पे अगर हमको कंस्ट्रक्शन करना है तो वहां पे जो कॉन्क्रीट बनेगा उसका भी प्रॉपर्टी चेंज होना चाहिए और उसके लिए सर्टेन गाइडलाइंस इज सेट बाय द गवर्नमेंट. इज एंटायर मिक्स डिजाइन बेस्ड ऑन द इंडियन स्टैंडर्ड कोड IS 10262/2019 और उसमें सारी कंडीशन हमको ऑलरेडी दी गई है. तो क्या कंडीशन है मैं आपको जरा बताना चाहूंगा. कोड में दो पार्ट है, ये टेबल नंबर 5. IAS कोड इज अवर भगवत गीता. फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि आप जो भी स्टेटमेंट हम दे रहे हैं वो ना तो कोई कंपनी ने दिया है ना तो कोई अपनी थियरी में आ रहा है, इट्स प्योरली बेस्ड ऑन द IAS मेथड एंड फॉर इंफॉर्मेशन ECI मेथड, डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंट मीन्स DOI मेथड All are existed, but अगर हम कोई कंसल्टेंट के पास जाते हैं तो हमको IAS मेथड से ही काम करना है और वही हमारे लिए बाइबल है, वही हमारे लिए गीता है और वही हमारे लिए कुरान है. तो IAS 456/2000 उसके सारे अबंडमेंट, लेटेस्ट अबंडमेंट 2019 वो भी हम उसमें जोड़ सकते हैं एंड IAS 10262/2019 एज वेल एज अवर एग्रीगेट कोड IAS 383, ये भी सारे हमको एज ए क्यूसी इंचार्ज हमारे पास सारे ये रिफर मतलब उसके अपडेट हमारे पास होने चाहिए. तो टेबल नंबर 5 में मेंशन है कि इफ यू आर प्रोड्यूसिंग अ प्लेन सीमेंट कंक्रीट एंड फॉर रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट, रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट मींस उसमें स्टील रहेगा, प्लेन सीमेंट कंक्रीट में स्टील नहीं रहेगा. RCC में कंडीशन में आपको खाली बताऊं कि अगर माइल्ड कंडीशन है तो मिनिमम सीमेंट कंटेंट शुड नॉट बी लेस देन 300 kg एंड सेम टाइम द वाटर सीमेंट रेशियो is 0.55. अगर आपका M 25 है तो आपका वाटर एंड सीमेंट रेशियो शुड नॉट बी मोर देन 0.5
एंड सीमेंट कंटेंट शुड नॉट बी लेस देन 300. तो ये सारी कंडीशन है जो हमको डिजाइन में हेल्प करेगी. तो आपको पहले बता दूं कि मिनिमम सीमेंट कंटेंट एंड मैक्सिमम सीमेंट रेशियो ये क्या है. तो सर ये दोनों टेक्नोलॉजी, दोनों टर्मिनोलॉजी, दोनों कैपिंग इसलिए रखा है कि आपका अगर सीमेंट हाई स्ट्रेंथ है और आपका ऑर्डिनरी सीमेंट है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मिनिमम सीमेंट कंटेंट आपको इतना तो रखना ही पड़ेगा कंसिडरिंग द ड्यूरेबिलिटी एस्पेक्ट. साइमल्टेनियसली मैक्सिमम सीमेंट रेशियो शुड नॉट बी मोर देन द स्पेसिफाइड लिमिट गिवन बाय IS. अदरवाइज व्हाट्स हैपन द ड्यूरेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू उसका इम्पैक्ट हो सकता है. तो वी आर स्टिक टू दिस टेबल पर्टिकुलर फॉर मिक्स डिजाइन और एंटायर इंडिया. कोई भी कहीं पे भी आप मिक्स डिजाइन करो आपको ये टेबल और ये कोर्स से ही करना पड़ेगा, इससे कोई डिविजन आप कर नहीं सकते. तो बेसिक पैरामीटर जो है जो क्वालिटी ऑफ कॉन्क्रीट को अफेक्ट करते हैं, कॉन्क्रीट की क्वालिटी में चेंजेस करते हैं, वो क्या होता है. तो फ्रेश कॉन्क्रीट हम उसको दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, फ्रेश कॉन्क्रीट एंड हार्डन कॉन्क्रीट. तो फ्रेश कॉन्क्रीट में क्या चेंजेस होता है कि वाटर सीमेंट रेशियो अगर प्लस माइनस है, ग्रेडिंग ऑफ एग्रीगेट मतलब इंटरलॉकिंग ऑफ एग्रीगेट, शेप एंड टेक्सचर ऑफ एग्रीगेट मीन्स एलोंगेशन एग्रीगेट रहेगा, फ्लैकीनेस रहेगा, तो भी कॉन्क्रीट की प्रॉपर्टी में चेंज हो सकता है. एज वेल एज डोजेज ऑफ एडमिक्सर, इफ आई एम कंसिडरिंग द वेरियस टाइप ऑफ डोजेज, वेरियस टाइप ऑफ एडमिक्सर, तो मेरा फ्रेश कॉन्क्रीट की प्रॉपर्टी में चेंज हो सकता है. साइमल्टेनियसली अगर मैं हार्डन कॉन्क्रीट की बात करूँ तो मेरा कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो मेरा वाटर सीमेंट रेशियो के साथ गवर्न कर रहा था, ड्यूरेबिलिटी था, क्वालिटी कंट्रोल था, ये सारी चीज हार्डन कॉन्क्रीट में भी इतना इफेक्ट करेगी. तो ये सारी चीज इसलिए बता रहे हैं हम कि कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन खाली एक इंडिविजुअल बेबी नहीं है, उसको हैंडलिंग करना, सबसे पहले बैचिंग करना, बैचिंग के बाद उसका प्लेसिंग करना, उसका हैंडलिंग करना, क्योरिंग करना, सारी चीज इज अ पार्ट ऑफ मिक्स डिजाइन. अगर आपका कितना भी अच्छा कॉन्क्रीट हमने मिक्स डिजाइन उसका किया है, प्रॉपर डिजाइन कॉन्क्रीट है, लेकिन उसका हैंडलिंग प्रॉपर नहीं होगा, उसका प्लेसिंग प्रॉपर नहीं होगा, उसका क्योरिंग प्रॉपर नहीं होगा, तो उसका फाइनल प्रोडक्ट है, फाइनल उसके जो करेक्टरिस्टिक्स है आफ्टर हार्डनिंग, वो भी वेरी हो सकती है. सिंस कॉन्क्रीट इज वेरी हाईली पेरिशिबल आइटम, उसके हर एक इनग्रीडियंट्स है वो, इट्स बेसिकली मटेरियल रियोलॉजी, एज यू नो मटेरियल रियोलॉजी मतलब हर एक मटेरियल है वो टाइम के साथ, वेदर के साथ, टाइमिंग के साथ वो अलग अलग बिहेव करेगा. दैट्स व्हाई मिक्स डिजाइन इज वेरी टिपिकल टू अंडरस्टैंड बट वेरी इजी टू कैलकुलेट. क्लियर? मिक्स डिजाइन कैलकुलेशन वेरी इजी है. आप सिंपल एक एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि आपको एक एक्सेल शीट दे दूंगा, आप चार डेटा पांच डेटा भरो, आपका डिजाइन रेडी हो जाएगा. लेकिन उसको समझना और उसको साइट पे प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करना वो बहुत टिपिकल है, बहुत अलग है. तो यस, हम जो आज डिजाइन करने वाले हैं वो M40 ग्रेड ऑफ कंक्रीट का है जो एस पर IS 10262/2019 के हिसाब से होगा. तो कोई भी डिजाइन स्टार्ट करने से पहले हमको सबसे पहले हमारे जो कंपोनेंट है, जो हमारे इंग्रेडिएंट्स है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उसकी डिजाइन, उसके जो इंडिविजुअल पैरामीटर है वो हमको नोट डाउन करने पड़ेंगे. इफ आई सेड के M40 ग्रेड ऑफ कंक्रीट, तो विच टाइप ऑफ M40 ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट मीन्स क्लाइंट का रिक्वायरमेंट है कि मेरा जो कॉन्क्रीट है उसका स्ट्रेंथ M40 आना चाहिए. M40 मीन्स द स्ट्रेंथ ऑफ कॉन्क्रीट एट द एज ऑफ 28 डेज शुड नॉट बी लेस देन 40 न्यूटन पर mm स्क्वायर और 40 MPa और इन अदर वर्ड्स आई से 400 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर. ये मैं तीनों टर्मिनोलॉजी इसलिए यूज कर रहा हूँ कि अगर आप गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में जाएंगे तो बहुत सारे गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में दे आर रिटन के वी रिक्वायर M300 कॉन्क्रीट, M400 कॉन्क्रीट. मीन्स M400 मीन्स के 400 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर मीन्स 40 मेगापास्कल और 40 न्यूटन पर mm स्क्वायर. देन आफ्टर अवर मैक्सिमम एग्रीगेट साइज जिसको हम MAS बोलते हैं, तो MAS शुड नॉट बी, ये पर्टिकुलर अगर प्रोजेक्ट की बात करें, हम ये केस की बात करें, तो हमारा जो मैक्सिमम एग्रीगेट साइज है वो 20 mm है. Slum required by client is 125 mm. The type of admixture we are using is super plasticizer. Once again, I'm repeating, admixture is mainly two types, plasticizer and super plasticizer. The basic difference between the plasticizer and super plasticizer is plasticizer uska water reduction certain percentage hota hai. Super plasticizer ka water reduction higher side mein jayega. तो वो स्लम रिटेन भी करेगा एज वेल एज रिड्यूस द वॉटर. एंड एज यू नो इफ आई रिड्यूस द वॉटर
means I reduce the water cement ratio, indirectly it's beneficial to our final compressive strength. Yes, then degree of quality control, we assume our degree of quality control is good, type of exposure is mild, and minimum cement content is as per IS 456-2000 table number 5 is 360 and maximum water cement ratio is 0.4. क्लियर यहां तक? अभी हम डिजाइन स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको नोट डाउन करना है तो आप कर सकते हो, आपको ये प्रेजेंटेशन मिल जाएगा तो डोंट वरी कि हमने कुछ लिखना रह गया है, आपको खाली समझ लीजिए कहीं पे भी कोई इश्यू है तो आप बिंदास पूछ लीजिए कि इसका मीनिंग क्या हुआ, क्यों ये ही लिया गया, क्यों ये हम नहीं कर सकते, या पूछना तो पूछ सकते हो, और अदरवाइज जो मैडम ने आपको बताया आप चैटबॉक्स में भी इसको लिख सकते हो. यस, then second our, this is the design stipulation or design stipulation consideration for M40 grade of concrete. Now we shifted to first element is cement. So in this case we are considering our cement is UltraTech Super. UltraTech Super is a different type of cement, is purely PPC, but in this case we are considering this UltraTech UPC 53. The specific gravity of cement is 3 days 37 MPa, 7 days 46, and 20 days is 63-64 MPa. The setting time of cement is not less than 30 as per IS and not more than 600. In our cement, it is 140 minute initial IST, initial setting time, and final setting time FST is not more than 240. The fineness of blend, fineness means blend value. Kitna cement barik hai, kitna fineness hai. So as per IS for OPC 53 should not be less than 225 meter square per kg. However, in UltraTech, our cement fineness is almost 305 or 315 on an average. Consistency, there is no any limit in consistency for cement, but ideally it's vary from 25 to 32. In UltraTech, in OPC 53, the consistency vary from 26 to 29. Then second main important products ingredient is it's a fine aggregate. Fine aggregate means sand. Okay, तो उसमें हमको क्या क्या चीज देखनी है? तो fine aggregate का सबसे पहले हमको source identify करना है कि कौन से source से आ रहा है. फिर उसका specific gravity क्या है? Significance of specific gravity ये है कि specific gravity source to source change होगा. मैं आपको एक simple example बताता हूँ कि अगर जो स्पेसिफिकिटी यहाँ का है, मतलब हम नर्मदा सेंट की बात करें या साबरमती की बात करें, उसकी जो सेंट की जो स्पेसिफिकिटी है, और मैं यमुना की मतलब दिल्ली साइड बेस की सेंट की मैं स्पेसिफिकिटी बात करूंगा, तो दोनों में जमीन आसमान का अंतर है. स्पेसिफिकिटी चेंज होती है, तो जैसे स्पेसिफिकिटी चेंज होगी उससे हमारा मिक्स डिजाइन में भी उसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, तो वो भी वेरी होगा. सेम बल्क डेंसिटी मीन्स सर्टेन वॉल्यूम में आपका कितना केजी मटेरियल जा रहा है उसको बोलते हैं बल्क डेंसिटी. सिल्ट कंटेंट वो बहुत इंपॉर्टेंट है पर्टिकुलर सैंड के लिए, क्योंकि अगर सिल्ट कंटेंट मेरा ज्यादा रहेगा तो कंक्रीट में वो इनडायरेक्टली बहुत इफेक्ट करेगा, साथ साथ में वाटर एब्जॉर्प्शन. फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मिक्स डिजाइन स्टार्ट करने से पहले हम कंसिडर कर लेते हैं, वी आर एज्यूमिंग दैट अवर एग्रीगेट have not any not carry any moisture, and as well as they not absorb any external water, but ideally ये होता नहीं है. इसीलिए जब हम design करते हैं तो हम पहले एक note down कर देते हैं कि our aggregates is in SSD condition, means saturated surface dry condition. Saturated surface dry condition means मेरा aggregate है ना तो वो पानी absorb करेगा ना तो वो excess उसमें कोई पानी है. Understood? Water absorption means the aggregate don't carry any type of moisture, जो calculation में हमको help कर सकता है, calculation में कुछ change कर सकता है, या वो कोई भी absorption उसमें नहीं है, हम ऐसा assume करते हैं, उसके बाद ही design करते हैं. लेकिन साथ साथ में हम ये find out कर लेते हैं कि हमारा aggregate का water absorption कितना है, मतलब fine aggregate का and coarse aggregate का. Then most important thing is the sieve analysis. तो ऑलरेडी मैंने ये टेबल नीचे दिखाया है कि सीवर एनालिसिस, वी आर कंडक्टिंग सीवर एनालिसिस टेस्ट एज पर आईएस 380 2016, और उसमें ये टेबल दिया गया है कि जो हमारी सीव्स है, जो हमारी सैंड है, फाइन एग्रीगेट है,
उसको अलग अलग सीयू में से हम पास करते हैं। ये टेस्ट आपने मतलब कॉलेज में किया ही होगा, होप आपने किया है क्योंकि फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट है, तो ये टेस्ट आपका आ गया होगा। मैडम से मैं पूछना चाहूंगा कि हमने ये सब टेस्ट किए हैं मैडम? जी जी मयूर भाई, इन सबको मतलब ऑनलाइन मोड में हम लोग ने सारे डेमोन्स्ट्रेशन प्रैक्टिक दिखाए हुए ही है इनको, एंड दैट टू फ्रॉम ऑथेंटिक एनपीटीएल के साइट वाले, सो यस दे आर अवेयर। ओके ओके ग्रेट ग्रेट, इट्स हेल्प मी लॉट। अगर आपने सारे टेस्ट किए हैं तो आपको शायद पता होगा कि स्पेसिफिकिटी कैसे मेजर किया जाता है, बल्क डेंसिटी कैसे करते हैं हम चेक, वाटर एब्जॉर्प्शन कैसे करते हैं, एंड सीवल एनालिसिस। तो ये सारी जो टर्मिनोलॉजी है वो हमको मिशन में बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक सिंपल आपको एक चीज बताओ कि ये आप जोन, जिसमें जोन से हमको पता चले कि कौन से जोन में हमारा सैंड फॉल कर रहा है, मतलब कौन से जोन में हमारा फाइन एग्रीगेट फॉल हो रहा है, इसका कोर्स से बहुत कैलकुलेशन से बहुत नजदीकी वास्ता है, इसका मोर रिलेवेंस है कोर्स से, क्योंकि अगर जोन चेंज होता है तो मेरा मिशन में भी उसका परसेंटेज है वो चेंज हो रहा है। तो आपको लगेगा कि ये तो अलग अलग सीयूज है, तो कैसे हमको पता चले कि कौन से जोन में है? तो आपको कभी वाइवा में भी पूछा जाएगा कि आपको कैसे पता चलेगा, तो व्हाट इज द की डिस्टिंग्विश्ड सीयू और मैटर है जिससे हमको पता चले कि कौन से जोन में हमारा सैंड फॉल हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको आप देख रहे हो कि जोन वन, जोन टू, जोन थ्री, जोन फोर। जोन वन मतलब सैंड जिस जो कोर्सर सैंड है, मतलब कोर्सर होगा तो वो जोन में फॉल होगा, और जोन फोर मतलब वो फाइनर, जोन वन टू जोन फोर टेंस टू कोर्सर टू फाइनर। ओके, तो हर एक आप वैल्यू देखो, 10 mm की वैल्यूज देखो, 4.75 की वैल्यू देखो, तो ऑल वैल्यूज आर ओवरलैपिंग एक्सेप्ट 600 micron। 600 माइक्रोन की सीयू है उसकी वैल्यू आप देखो तो कोई ओवरलैप नहीं हो रही एक दूसरे से, तो 600 माइक्रोन की जो भी वैल्यू आएगी उससे हमको पता चलेगा कि हमारी सैंड कौन से जोन में फॉल हो रही है। साथ में ही FM हमको निकालना होता है। FM इज नथिंग बट द समेशन ऑफ परसेंटेज पासिंग ओवरऑल डिवाइड बाय हमारा टोटल नंबर्स 100। तो ये जो FM है वो है फाइनेस मॉड्यूलस, उससे हमको पता चलता है कि हमारा सैंड का FM कितना है। तो इन अवर केस अवर सैंड इज फॉलिंग इन जोन टू, ये हो गया हमारा फाइन एग्रीगेट। वाइस वर्सा कोर्स एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट का सोर्स हमको पता होना चाहिए, या तो हम जिस क्लाइंट से हम जो डिजाइन कर रहे हैं, जिसके लिए हम डिजाइन कर रहे हैं, उससे हमको पूछना पड़ेगा कि हमारा सोर्स कहाँ से आएगा, क्योंकि अगर सोर्स चेंज होगा तो मेरा स्पेसिफिकिटी चेंज हो जाएगा, उसका वाटर एब्जॉर्प्शन चेंज हो जाएगा, उसका इम्पैक्ट वैल्यू, क्रशिंग वैल्यू भी चेंज हो जाएगा। यहाँ पे मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि ये सारे टेस्ट आपने ऑलरेडी किए हैं, इम्पैक्ट वैल्यू भी किया होगा एंड क्रशिंग वैल्यू भी किया होगा। इम्पैक्ट वैल्यू एंड क्रशिंग वैल्यू का डायरेक्ट कैलकुलेशन में कोई रिलेवेंस नहीं है, कहीं पे भी उसका कोई यूजेज नहीं दिया गया है, लेकिन प्रैक्टिकली इम्पैक्ट वैल्यू गिव्स अ लॉट इम्पैक्ट इन मिक्स डिजाइन, पर्टिकुलर इन रेडीमिक्स कॉन्क्रीट इंडस्ट्रीज। अगर इम्पैक्ट वैल्यू आपका 10-12 है, मतलब इम्पैक्ट वैल्यू क्या है मैं आपको थोड़ा बता दूं, इम्पैक्ट वैल्यू मतलब सडन लोड जब भी एग्रीगेट पे आएगा तो वो टूट जाएगा, क्रश हो जाएगा, और वही कॉन्क्रीट में भी वही उसका सेम फिनोमेना रहेगा। अगर मेरा इम्पैक्ट वैल्यू कम है, इट मीन्स मेरा एग्रीगेट जो कोर्स एग्रीगेट है वो स्ट्रांग है। अगर मेरा इम्पैक्ट वैल्यू ज्यादा आ जाएगा, 18, 20, 25 तक चला जाएगा, तो मेरा कॉन्क्रीट का मैं कितना भी सीमेंट डालूं लेकिन उसका स्ट्रेंथ गेन नहीं होगा। तो इम्पैक्ट वैल्यू इज मोस्ट क्रूशियल एंड रिलेवेंट टर्मिनोलॉजी फॉर मिक्स डिजाइन। इम्पैक्ट वैल्यू आपको फ्रीक्वेंटली चेक करना पड़ेगा, क्योंकि आपका जो सोर्स है, जहां से मटेरियल आ रहा है, वो एक नॉन ऑर्गेनाइज सेक्टर है। आपको पता होगा कि कॉन्क्रीट बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट है उसमें खाली सीमेंट एंड एडमिक्सर दो ही चीज ऐसी है जो ऑर्गेनाइज वे में आ रही है, जो टेस्टेड होके आ रही है। बाकी सारी जो चीज है, सैंड है, कोर्स एग्रीगेट है, या तो वाटर भी बोरवेल से आता है या तो कहीं से हम मंगवाते हैं, तो ये दो चीज के अलावा सारी चीज अनऑर्गेनाइज वे में आ रही है। तो आपको फ्रीक्वेंटली उसका टेस्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने डिजाइन क्या किया है एंड आपका मटेरियल कहाँ पे जा रहा है, आपका कॉन्क्रीट क्या बन रहा है। सेम वे क्रशिंग वैल्यू इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट, पर्टिकुलर फॉर रनवेज एयर स्ट्रिप के लिए, कि जहाँ पे कंटिन्यूस, अगर मैं स्ट्रक्चर की लैंग्वेज में बोलूँ तो UDL लोड आ रहा है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, मेरा क्रशिंग वैल्यू वहां पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। लेकिन हम आज जो डिजाइन कर रहे हैं वो बिल्डिंग के लिए कर रहे हैं, M40 ग्रेड के लिए कर रहे हैं, तो इम्पैक्ट वैल्यू इज मोर क्रूशियल, मोर इम्पोर्टेंट फॉर अस। हाउएवर देयर इज नो एनी रिलेवेंस इन टर्म्स ऑफ कैलकुलेशन इन मिक्स डिजाइन।
तो सेम उसमें भी सीव्स रहेगी, ये अगर 10 mm है तो उसमें सीव रहेगी 12.5, 10 mm, 4.75, 2.36, इसमें भी मॉडुलस FM वैल्यू रहेगा। तो एज पर IS 383 2016 इसका लिमिट दिया गया है, इट शोज कि अगर मैं 10 mm को 10 mm एग्रीगेट को 10 mm की सीव में से अगर मैं 85 से 100 के परसेंटेज में पास हो रही है देन इट्स गुड फॉर मी, अगर नहीं हो रही है तो मेरे को उसके हिसाब से कुछ ना कुछ डिजाइन में चेंज करना पड़ेगा। फ्रेंड्स वंस अगेन आई एम से कि कोड ने ये सारी लिमिट दी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर मेरा एग्रीगेट 85 से 100 में बीच में नहीं आएगा तो मेरा एग्रीगेट सही नहीं है, मैं डिजाइन नहीं करूंगा। बीइंग अ क्वालिटी कंट्रोल इंचार्ज, बीइंग अ क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर, योर मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी व्हिचएवर व्हाटएवर टाइप ऑफ मटेरियल यू गेट एट साइट, your prime responsibility is to conduct a mixed design based on available material and achieve the desired strength given by your client or desired workability and strength desired by your client and consultant. तो ऐसा नहीं कि मेरे को तो कोड में सिखाया था या कॉलेज में सिखाया था या तो हमको मिक्स डिजाइन वर्कशॉप में सिखाया था कि जोन टू की सेंड अच्छी सेंड है वही आनी चाहिए तो ही डिजाइन होगा, ऐसा नहीं है। कोई भी सेंड आएगी आपको डिजाइन तो करना ही पड़ेगा, बेस्ड ऑन दैट आपका फाइनल कैलकुलेशन चेंज होता रहेगा। लेकिन अवर मेन गोल टू, वो हमारा मेन गोल थ्री है जो मैं आपको बताया, थ्री इज आपको प्रॉपर स्लम मिलना चाहिए, प्रॉपर टाइम में सेट होना चाहिए और प्रॉपर स्ट्रेंथ आना चाहिए। ये तीनों हमको ध्यान में रखते हुए जो भी अवेलेबल मटेरियल है उसमें हमको फाइन ट्यून करना पड़ेगा। ये हो गया 10 mm एग्रीगेट, देन आफ्टर 20 mm एग्रीगेट सेम टर्मिनोलॉजी सेम न्यूमेन एप्लीकेबल टू 20 mm ऑल्सो। Most important impact value once again and the water absorption, because if I said the water absorption is vary from plant to plant, source to source and distance to distance. अगर मैं अहमदाबाद की खाली बात करूँ तो अहमदाबाद में हमारे तीन अलग लोकेशन है जहाँ पे हमको aggregates मिलता है। सबको पता होगा सेवालिया में मिलता है, सायला में मिलता है, वड़गामा, धनसुरा, तो ये सारी जगह से aggregate आ रहा है। तो हर एक का water absorption, हर एक का प्रॉपर्टी, हर एक का डेंसिटी एंड स्पेसिफिकिटी वेरी फ्रॉम सोर्स टू सोर्स। तो सेम मिक्स डिजाइन में अगर मेरा एक जगह से सायला का मटेरियल आ रहा है रो मटेरियल और सेम साइड पे मेरा दूसरे सोर्स से भी आ रहा है तो मेरा डिजाइन चेंज हो जाएगा। तो क्या उसका सिग्निफिकेंस है, कैसे चेंज होगा, वो हम अब कैलकुलेशन में देखेंगे। यस, नाउ आफ्टर वन आवर वी स्टार्ट टू अवर मेन टॉपिक मिक्स डिजाइन। यहां तक आपको क्लियर है, यहां तक क्लियर हो चुका सबको? एनी वन ऑफ यू प्लीज रिस्पॉन्ड, एनी वन ऑफ यू वुड लाइक टू रिस्पॉन्ड काइंडली रेज योर हैंड एंड देन आई विल प्रॉम्प्ट द पर्सन टू स्पीक प्लीज। आई थिंक दैट वुड बी रियली गुड। आप में से कोई भी प्लीज रेज योर हैंड। यस यस राजू प्लीज बोलिए। Raju, please disable your mic and speak. Or Sushil, even you can. आपको यहाँ तक जो चीज मैंने बताया, मैंने sorry, मैं once again repeat कर रहा हूँ कि mixed design it's not simple calculation. अब calculation के part पे हम जाएंगे, लेकिन उससे पहले जो चीज मैंने बताई वो more relevant है, practical है, क्योंकि site पे इसका बहुत सारा impact आएगा। उसका कैसे आपको मतलब नोआ उसका क्या रहेगा वो हम एंड सेशन में बताएंगे, लेकिन अभी तक जो मैंने बताया उससे आपको कुछ क्वेश्चन है, कुछ आपको और जानना है आप तो बता सकते हो, क्योंकि अब हम पूरा थियोरेटिकल पार्ट में जाएंगे, कैलकुलेटिव पार्ट में जाएंगे। या जस्ट वन सेकंड मेरे भाई। यस सुशील प्लीज वुड यू लाइक टू स्पीक समथिंग, अनम्यूट योर माइक। सर इट इज वेरी क्लियर, सर इट इज वेरी क्लियर, थैंक यू। ओके ओके and it's the same for all, I hope it's same for all. Yes sir, yes sir. Okay okay okay. So friends our calculation part it start. Now each and every terminology I written here it's based on IS 10262 2019 aur wohi hamare liye maine bola ke bhagavad gita hai ya bible hai ke quran hum jo bhi mane wohi hamare liye hai. Code mein jo changes hai wo main aapko bata do. सबसे पहले हम M40 ग्रेड का डिजाइन कर रहे हैं तो हमारा टारगेट स्ट्रेंथ क्या होगा, तो कोड से इज द टारगेट स्ट्रेंथ इज इक्वल टू द FCK प्लस 1.65 इनटू S। हियर FCK इज द कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ मींस M40
1.65 is a safety factor and S is a standard deviation. So when we are designed M40 grade of concrete, our target strength is not equal to M40. Our target strength is something higher, which considering the safety factor as well as the standard deviation. तो M40 के लिए ये जो कैलकुलेशन है वो आएगा 48.25. अभी तक के कोड में खाली इतना ही था. जो न्यू कोड जो अभी हमारा 2019 में जो अमेंडमेंट आया, जो न्यू रिविजन आया, उसमें एक टर्मिनोलॉजी एड कर दी गई जिसको बोलते हैं फैक्टर बेस्ड ऑन द ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट, एक्स फैक्टर. तो कोड ये बता रहा है अगर आप डिजाइन कर रहे हो M40 से तो आपका टारगेट स्टैंड हो रहा है 48.25. साइमल्टेनियसली आपको दूसरा कैलकुलेशन साथ में रखना है कि आपका टारगेट स्ट्रेंथ FCK प्लस X भी होना चाहिए, तो इट कम्स 46.5. उसका टेबल भी कोड में दिया है. और विच एवर इज हायर वी गो फॉर द मिक्स डिजाइन फॉर दैट वैल्यू. इन अवर केस 48.25 इज हायर, सो वी गो फॉर द मिक्स डिजाइन फॉर M40 विथ कंसिडरिंग द अवर टारगेट स्ट्रेंथ इज 48.25. तो ये आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा के वैल्यू ऑफ एक्स फॉर पर्टिकुलर ग्रेड में जो कोड में दिया गया है वो M15 के लिए M10-15 के लिए 5 है, 20-25 के लिए 5.5, 30-60 6.5 एंड M65 एंड अबोव के लिए वो वैल्यू 8 है. साइमल्टेनियसली जब हमारे पास कोई डेटा नहीं होता है एज ए न्यूअर, अगर आप कोई साइट पे जाएंगे, अब आप एक हर एक लोग एक एज्यूम कर लीजिए कि आप कोई साइट पे पहुंच चुके हैं जहां पे एक्स कंपनी का एक प्रोजेक्ट स्टार्ट होने वाला है. अप्रोक्स वैल्यू ऑफ कंक्रीट पर्टिकुलर इन 2 ईयर, 2 साल का प्रोजेक्ट है जिसमें 20,000 क्यूबिक मीटर कंक्रीट जाने वाला है और उसमें आप एज ए क्वालिटी इंचार्ज पहुंच चुके हो और आपको M40 ग्रेड का कंक्रीट डिजाइन करना है. तो सबसे पहले आपके पास कोई डेटा नहीं है, मतलब आपका पास कंक्रीट का कोई डेटा नहीं है, तो आपको जो एज्यूम स्टैंडर्ड डेविएशन है जो कोड ने दिया है 5, उसके तहत आपको डिजाइन करना पड़ेगा. तो M40 के लिए स्टैंडर्ड डेविएशन 5 है एंड कैलकुलेशन जो है उसके हिसाब से आपका टारगेट स्ट्रेंथ हो जाएगा 48.25. अब स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, बुक्स में बहुत कुछ लिखा है लेकिन मैं उसको सिंपल वर्ड में बोलूं कि स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है. तो स्टैंडर्ड डेविएशन मींस हाउ मच यू आर डेविएट फ्रॉम योर स्टैंडर्ड. क्लियर? आप आपके स्टैंडर्ड से कितने डेविएट होते हो उसको बोलते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन. अब मैं इसको सिंपल एक एग्जांपल के तौर पे बताऊंगा तो आपको ज्यादा पता चलेगा और मैडम भी मेरे साथ एग्रीड होंगे वो एग्जांपल के साथ. जैसे आपको पता है कि जब भी कोई नई बहू कोई जाएगी घर में, बराबर, तो उसको वहां के सिस्टम पता नहीं है, तौर तरीके पता नहीं है, वहां का इज नॉट एक्वेंटेड विथ न्यू किचन. तो आपको सबसे पहले बोला जाएगा, वो लड़की को बोला जाएगा कि आपको 20 रोटी बनानी है, तो वो क्या करेगी, वो 30 रोटी के लिए जितना मटेरियल चाहिए, आटा चाहिए, वो लेगी. इसलिए कि उसका स्टैंडर्ड डेविएशन उसको पता नहीं कि 20 करने के लिए मेरे को कितना लेना है. और उसको ये भी डर है कि 2-3 कच्ची हो जाएगी, 2-3 जल जाएगी, तो वो क्या करेगी, थोड़ा ज्यादा ही रखेगी, उसका डेविएशन जो है वो ज्यादा रखेगी. तो इसमें लॉस क्या हुआ, मटेरियल लॉस, टाइम लॉस, रिसोर्स का लॉस, बहुत सारा लॉस हुआ इनिशियली. पर वही लड़की को 10 साल एक्सपीरियंस हो चुका है खाना बनाने का, अब उसको बोलो कि 20 रोटी का आपको करना है, 20 रोटी बनानी है, तो 25 का ही आटा बनाएगी, घूट देगी कि 25, उसको पता है कि एक आध दो शायद हो सकती है लेकिन मेरी 20 तो परफेक्ट होगी. और अगेन वही लड़की, मतलब जब अगर आप अपनी माता की बात करें, अपने मदर की बात करें, आप शाम को थक के घर जाओगे और बोलोगे मम्मी बहुत भूख लगी है, 2 रोटी बना दे फटाफट, तो इफ आई एम नॉट रॉन्ग वो 2 ही रोटी का मटेरियल लेगी और 2 ही रोटी प्रिसाइज बनेगी कि उसका स्टैंडर्ड डेविएशन सटीक है. मतलब बाय लार्ज एक्सपीरियंस उसका डेविएशन बहुत कम हो चुका है. तो स्टैंडर्ड डेविएशन मीन्स, आपको पता चला होगा कि स्टैंडर्ड डेविएशन मीन्स कि आपका जो टारगेट आपने रखा है कि मेरे को 20 रोटी बनानी है, तो आप कितना डेविएट हो रहे हो वो बाय लार्ज एक्सपीरियंस से होता है. सेम कंक्रीट में ऐसा है कि आपको M40 ग्रेड का कंक्रीट करना है, तो आपने एज्यूम कर लिया कि मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन तो 4.8, मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन 5 है और उसके चलते मेरा टारगेट स्ट्रेंथ 48.25 हो चुका है. तो मैंने जैसे बताया उसका समरी है कि सिग्निफिकेंस क्या है स्टैंडर्ड डेविएशन का. तो स्टैंडर्ड डेविएशन इज इंडिकेट द एक्सटेंट ऑफ वेरिएशन इन द क्वालिटी पैरामीटर. हायर द वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन मीन्स more is the inconsistent in quality.
अगर मेरे को 20 रोटी बनानी है, अगर मेरे को हर बार 30 रोटी के लिए ही जितना रिसोर्स लगने वाला है, जितना आटा लगने वाला है, अगर मैं लूंगा तो मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन बहुत हाई है. इट शोज कि आई एम नॉट कंसिस्टेंट इन माई क्वालिटी पैरामीटर. वाइस वर्सा, अगर मेरा लोअर वैल्यू है स्टैंडर्ड डेविएशन, इट शोज कि मेरा कंसिस्टेंसी पर्टिकुलर फॉर दिस प्रोडक्ट और दिस ग्रेड वो अच्छा है. मेरा SD स्टैंडर्ड डेविएशन कम है, मीन्स कि मेरा कंसिस्टेंट क्वालिटी मेरा मेंटेन हो रहा है. अगर मैं अपने सीमेंट की बात करूं, अगर हम अल्ट्राटेक सीमेंट की बात करें, तो अवर स्टैंडर्ड डेविएशन वैल्यूज फॉर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ लाइज बिटवीन 0.8 to 1.1. ये हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है फॉर सीमेंट. एंड डिजायर्ड डेविएशन फॉर कॉन्क्रीट इज, आइडियली हम ऐसा बोलते हैं कि इरिस्पेक्टिव ऑफ एनी ग्रेड द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ कॉन्क्रीट, सॉरी द स्टैंडर्ड डेविएशन वैल्यू फॉर एनी कॉन्क्रीट इज लाइज बिटवीन 2 to 4. मीन्स अगर आपका M40 ग्रेड का कॉन्क्रीट है तो 45-46 तक आप उसको एक्सटेंड कर सकते हो. उससे ऊपर आप करोगे तो फिर आपका रिसोर्स, मतलब आपका जो डिजाइन का इकोनॉमिक डिजाइन नहीं बनेगा. तो हालांकि हमारे पास, जैसे मैंने आपको बोला कि आप कोई साइट पे पहुंच चुके हो एज ए क्वालिटी इंचार्ज, आपके पास कोई डेटा नहीं है, तो यू गो फॉर एज्यूम स्टैंडर्ड डेविएशन. ओके, तो आपका टारगेट स्ट्रेंथ था, आपका कैरेक्टर स्ट्रेंथ है 40 MPa, 1.65 आपका, सॉरी मैं आपको फिर से बता दूं कि आपका 1.65 सेफ्टी फैक्टर है एंड 5 योर स्टैंडर्ड डेविएशन. तो योर नाउ योर टारगेट स्ट्रेंथ इज 48.25. अब कोड के दूसरे पहलू पे जाइए. कोड ये बता रहा है कि अगर आपका 48.25 टारगेट स्ट्रेंथ है, मतलब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, तो आपका वाटर सीमेंट रेशियो कितना होना चाहिए. तो उसका भी सॉल्यूशन कोड ने दिया है. कोड में 3 प्रकार के कर्व्स है, कर्व 1, कर्व 2, कर्व 3. कर्व इंडिकेट्स द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट एट द, सॉरी कॉन्क्रीट एट द एज ऑफ, सॉरी कर्व 1, कर्व 2, कर्व 3 इज इंडिकेट द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट. मीन्स के आपका अगर सीमेंट का स्ट्रेंथ 33 MPa से कम है, 33 से 43 के बीच में, तो कर्व 1, 43 से 53 में बीच में, तो कर्व 2, एंड 53 एंड अबव है तो ये कर्व 3 हो गया. और साइमल्टेनियसली आप वाई सेक्शन में देखोगे तो 28 डेज कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट. तो आपका कंक्रीट का कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो हमने टारगेट लिया है 48.25, तो उसके हिसाब से मेरा वाटर सीमेंट रेशियो यहाँ पे आ रहा है 0.39. नाउ कोड ये बता रहा है कि आपको कोई भी कंक्रीट डिजाइन करना है. मैं टेबल इसलिए यहाँ पे रखे है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कौन से टेबल से ये डेटा लिया गया है. आई एम थैंक्स टू मैडम कि उन्होंने पहले आपको बोल दिया कि आप हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी साथ में रखिए, तो आपको पता चले कि ये वैल्यू कहाँ से आई है. इवन दो मैंने यहाँ पे टेबल नंबर इसलिए लिखा है कि आपको पता चले ये टेबल से डेटा लिया गया है. तो फॉर इन अवर कॉन्क्रीट M40 ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट, हमारा मिनिमम सीमेंट कंटेंट था 360 एंड मैक्सिमम वाटर रेशियो था 0.4. ए बेस ऑन ग्राफ अवर वाटर सीमेंट रेशियो इज 0.39. ओके, नाउ स्टार्टिंग में हमने बोला कि हमारा मैक्सिमम एग्रीगेट साइज में MAS वो क्या है. तो हमारे डिजाइन में मैक्सिमम एग्रीगेट साइज है 20 mm. दैट्स व्हाई अवर मैक्सिमम वाटर कंटेंट शुड नॉट मोर देन 186. क्लियर. अभी आप एज्यूम कर लीजिए कि एक आपको नहीं को ब्लॉक बनाना है, तो ब्लॉक एक क्यूबिक बनाना है 1 मीटर बाय 1 मीटर बाय 1 मीटर, तो उसमें क्या क्या आएगा. तो सीमेंट आएगा, वाटर आएगा, फाइन एग्रीगेट आएगा, कोर्स एग्रीगेट आएगा, एडमिशर आएगा, और एयर जो बाय डिफॉल्ट उसमें रहेगा. तो ये सारी चीज से हमको कॉन्क्रीट भरना है. तो हमारे पास सबसे पहले डेटा मिल गया कि पानी 186 हमको लेना है बेस्ड ऑन कोड, एंड अवर वाटर सीमेंट रेशियो इज 0.39. लेकिन इसमें भी एक चेंज है. चेंज ऐसा है, कोड ये बोल रहा है कि अगर आप 186 पानी लेते हो तो आपका जो स्लम है वो आइडियली 50 mm तक ही आएगा. अगर आपको उससे ऊपर आपका स्लम चाहिए, जिस तरह हमारी डिजाइन में हमने लिखा कि वी रिक्वायर्ड स्लम 125 mm, तो हर 25 mm के लिए आपको 3% पानी बढ़ाना पड़ेगा. क्लियर. तो 3% अगर मेरे को बढ़ाना है तो 186 into, आप कैलकुलेट करना, 186 into हमको कितना स्लम करना है, 125. तो 125 माइनस 50, तो अपने को बढ़ाना है 75. मतलब हर 25 पे 3%, तो 75 पे 9%. तो 186 प्लस 186 इंटू 9% टेंस टू 203, 203 लीटर पानी हो जाएगा. क्लियर यहां पे.
आई वुड रिक्वेस्ट कि कोई एक एक बंदा कैलकुलेशन करे और वो अनम्यूट रखे अपने आप को, तो ज्यादा सही रहेगा. मैडम. यस सर, इट इज क्लियर. Yes, yes, my boy. So, student, please, he sir is requesting ke koi parallel calculation kare and bhai unmute karne ka to iske liye nahi bolte na, kyunki agar unke ghar mein kuch backdrop awaaz hogi to wo apne ko disturb karegi. But as in when students they can unmute themselves and speak to you directly, kyunki humne sabko wo provision kiya hua hai. Agreed, par koi ek student aisa ho jo saath mein kare, kyunki digital ka drawback yahi hai. आई टू आई कनेक्ट नहीं होगा, मेरे को जो मैसेज देना है या जो रिस्पॉन्स आना चाहिए वो यहाँ पे कैप्चर नहीं होता है बहुत बार. तो एक एक स्टूडेंट अनम्यूट रहे साथ में. तो वंस अगेन आई रिटेटिंग के 186 इज मिनिमम वाटर एंड मैक्सिमम वाटर एज वेल एज, उससे ज्यादा हम पानी नहीं ले सकते फॉर. और ये अगर हम 186 पानी लेंगे तो हमारा स्लम 50 mm ही रहेगा. कोड ये बता रहा है कि आपको अगर स्लम बढ़ाना है तो आपको हर 25 mm के लिए 3% पानी बढ़ाना पड़ेगा. और दैट्स व्हाई अवर अल्टीमेट वाटर कम्स टू 203 लीटर हमारा पानी आ जाएगा. अब मैं आपको बताऊं, मेरे पास पानी है, मेरे पास वाटर सीमेंट रेशियो है, अगर मैं उसको डिवाइड करूंगा वाटर डिवाइड बाय वाटर सीमेंट रेशियो 203 डिवाइड बाय 0.39, तो मेरा सीमेंट कंटेंट आएगा 520. अगर मैं 520 सीमेंट डालू और 203 पानी डालू तो भी मेरा डिजाइन तो बनने ही वाला है. पर यहाँ पे दो क्लोज हमको डिस्टर्ब करेंगे. पहला क्लोज है 450 केजी पर क्यूबिक मीटर, हम प्योर ओपीसी डाल नहीं सकते. तो क्या करना पड़ेगा, दैट्स व्हाई आई सेड कि हमको केमिकल एडमिक्सचर डालना ही पड़ेगा. इन अवर केस वी आर यूजिंग द सुपर प्लास्टिसाइजर, बट इन कैलकुलेशन वी आर एज्यूम डेट के अवर एडमिक्सचर रिड्यूस द वॉटर कंटेंट अप टू 16%. 16 मीन्स कि कोई भी एडमिशन आप जब भी डालोगे तो वो वाटर रिडक्शन करेगा. मोटा मोटा ऐसा बता दूं कि अगर हम 1 लीटर एडमिशन डालते हैं तो इट्स इक्वल टू 10 लीटर वाटर्स. अगर 1 लीटर एडमिशन डालेंगे तो वो 10 लीटर पानी के बराबर काम करता है. तो मैं उसको अलग तरीके से बोलूं कि अगर मैं 3 लीटर या 2.5 लीटर एडमिशन डालता हूं तो मैं 20 से 25 लीटर पानी कम कर सकता हूं. इन अवर केस द टिपिकल हम एडमिशन जो अभी यूज करने वाले हैं तो उसमें मेरा वाटर रिडक्शन है वो 16% है. मीन्स अगर मैं 203 केजी पानी गिनूं, 203 केजी पानी गिनूं और इसमें मेरा 16% रिडक्शन है तो मेरा वाटर कम्स टू 170 लीटर और केजी सेम, क्योंकि पानी का डेंसिटी पानी का स्पेसिफिसिटी एक रहता है. तो मैं केजी में बोलूं या लीटर में सेम रहेगा. गॉट इट? यस सर. मैंने पहले ही बोला था कि 1 m³ by 1 m³ by 1 m³ जो हमारा क्यूबिकल है, 1 m³ by 1 m³ by 1 m³ जो हमारा क्यूब है उसमें हमको पानी सीमेंट एग्रीगेट एडमिशन एयर भरना है. तो मैंने पानी फिक्स कर दिया कि 170 लीटर मेरा पानी है. तो मेरा एक एलिमेंट फिक्स हो गया. अब दूसरा एलिमेंट, तो 170 डिवाइड बाय 0.39 करूंगा तो इट्स कम्स 436 केजी पर क्यूबिक मीटर. तो मैंने सीमेंट फिक्स कर दिया कि मेरा 436 ओपीसी सीमेंट जाएगा. अब कोड ये बोलता है कि मिनिमम सीमेंट कंटेंट रिक्वायर्ड फॉर एनालिसिस प्रोसेस, ये आउट ऑफ नॉट ऑप्शन. हेलो, प्लीज म्यूट योरसेल्फ प्लीज. तो 170 डिवाइड बाय यश मकवाना, यू वांट टू स्पीक समथिंग? एनीबॉडी वांट्स टू स्पीक समथिंग? बिकॉज़ किसी ने अपना माइक अनम्यूट किया था. If yes, please raise your hand. Since nobody is raising their hand, I guess किसी को बोलना नहीं. Maybe bhai, please go ahead. Yes, yes. तो friends, यहाँ पे हमने पानी तय कर चुके हैं कि 170 लीटर हम पानी डालेंगे पर क्यूबिक मीटर. अब हमारा वाटर सीमेंट रेशियो से उसको डिवाइड करेंगे तो सीमेंट कम्स 436 केजी पर क्यूबिक मीटर, विच इज हायर देन 360 एज पर द लिमिट मिनिमम सीमेंट कंटेंट लिमिट एज पर आई एस 456/2015 टेबल नंबर 5. उसमें लिखा है कि आपको 360 से ज्यादा रखना है, हमारा ऑलरेडी ज्यादा है. तो ये भी हम चेक यहाँ से निकल चुके हैं कि नहीं, ये हमारा बराबर जा रहा है. अब यहाँ पे मेन क्रूशियल रोल आ रहा है एडमिक्सचर का, केमिकल मिनरल एडमिक्सचर का. कोड ये बताता है कि अगर आपको मिनरल एडमिक्सचर ऐड करना है
तो आप ऐड कर सकते हो अप टू 30% अगर फ्लैश है तो, सेम अगर सिलिका फ्यूम है तो 250% आप ऐड, सॉरी सिलिका फ्यूम है तो आप 25% ऐड कर सकते हो। पर कोड का ये कहना है कि आप जो भी कुछ भी एडमिशन ऐड करते हो मिनरल, तो आपका सीमेंटिस मटेरियल 10% बढ़ना चाहिए। मीन्स कि अगर मेरा 430 kg सीमेंट है और आई सपोज टू आई एडमिशर मिनरल एडमिशर, देन माय वैल्यू शुड बी 436 प्लस 43, मिनिमम इतना बढ़ जाएगा। और उसमें से मेरा परसेंटेज ऑफ प्रोपोर्शनेट जो आएगा फ्लैश के सिलिका फ्यूम में वो आएगा। लेकिन हमारे केस में हमने कोई चेंज नहीं किया है, हम कोई मिनरल एडमिशर अभी ऐड नहीं कर रहे, तो अवर सीमेंट कम्स टू 436 kg पर क्यूबिक मीटर। तो फाइनली हमारा सीमेंट एंड वाटर वो यहाँ पे फिक्स हो चुका। अब बारी है एग्रीगेट्स की। तो एग्रीगेट का जैसे मैंने बताया कि जोन का एक वैल्यू था कि मेरी सैंड कौन से जोन में फूल हो रही है, सैंड जोन 1, जोन 2, जोन 3 और जोन 4, और कौन सा मैं मैक्सिमम साइज एग्रीगेट यूज कर रहा हूँ। तो इन अवर केस अवर सैंड इज फॉलिंग जोन 2 एंड मैक्सिमम एग्रीगेट साइज इज 20। दैट्स हाउ अवर परसेंटेज ऑफ कोर्स एग्रीगेट बिकम्स 62%, 0.62। अब आप पहली लाइन देखिए, उसमें लिखा है कि वॉल्यूम ऑफ कोर्स एग्रीगेट पर यूनिट वॉल्यूम ऑफ टोटल एग्रीगेट फॉर डिफरेंट जोन ऑफ फाइन एग्रीगेट फॉर वाटर सीमेंट रेशियो 0.5। कोर ये बोल रहा है कि अगर मेरा वाटर सीमेंट रेशियो 0.5 है तो ही एप्लीकेबल है। अगर मेरा वाटर सीमेंट रेशियो चेंज होता है तो ये वैल्यू भी चेंज हो जाएगी। तो क्या चेंज होगा? तो कोर ऐसा बोल रहा है कि अगर मेरा वाटर सीमेंट रेशियो 0.5 से और ये बोल रहा है कि अगर मेरा वाटर सीमेंट रेशियो है 0.5 है तो ही एप्लीकेबल है। अगर ये चेंज होता है हमारा जो वाटर सीमेंट, जैसे हमारे केस में 0.39 है, तो ईच 0.01 mm का जो वेरिएशन है, अगर मेरा वाटर सीमेंट रेशियो 0.01 से बढ़ता है तो मेरा एग्रीगेट उतना कम हो जाएगा, अगर मेरा कम होता है तो उतना बढ़ जाएगा। अंडरस्टूड व्हाट आई से? इन अवर केस वाटर सीमेंट रेशियो इज 0.39, मीन 0.11 हमने रिड्यूस किया है, तो हमारा एग्रीगेट उतना बढ़ जाएगा, परसेंटेज ऑफ एग्रीगेट उतना इंक्रीज हो जाएगा। ओके, नाउ शिफ्टेड टू अवर मिक्स प्रोपोर्शन। मिक्स प्रोपोर्शन मीन्स वॉट? तो जो भी हमने इंडिविजुअल प्रोपोर्शन किए थे, वॉल्यूम ऑफ कोर्स एग्रीगेट टू फाइन एग्रीगेट फॉर द डिक्रीमेंट इन द वॉटर सीमेंटिशियस रेशियो, प्रॉबेबली ये पॉइंट इनको वापस से क्लियर कर दीजिए थोड़ा। यस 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 मैम, कोड ये बोल रहा है सर के जो यहाँ पे जो सटीक दिया गया है कि भाई जोन 2 है और 20 mm का, आप तो 0.62 आपको ले लेना है। इट मींस मैं जो वॉल्यूम एज्यूम कर रहा हूँ कि मैं एक वॉल्यूम एज्यूम करूँ 100% एग्रीगेट होगा, उसमें 62% कोर्स एग्रीगेट होगा एंड 38% फाइन एग्रीगेट होगा। क्लियर? मींस मैं 10 और 20 का सबमिशन करूँ तो 62% होगा एंड सैंड मेरा 38% होगा। ये मेरा हो गया 0.5 रेशियो के लिए। लेकिन कोड ये बोल रहा है द प्रोपोर्शन ऑफ वॉल्यूम, वो कोड ऐसा बोल रहा है द प्रोपोर्शन ऑफ वॉल्यूम ऑफ कोर्स एग्रीगेट इज टू दैट टोटल एग्रीगेट इज इंक्रीज 0.01। मतलब अगर मेरा वाटर सीमेंट रेशियो और मेरा जो डिराइव वाटर सीमेंट रेशियो एंड ये 0.5, उसका जो डिफरेंस है, अगर ये कम है तो मेरे को एग्रीगेट इतने बढ़ाने पड़ेंगे, अगर ये ज्यादा है तो उतना एग्रीगेट कम करना पड़ेगा। सिंपल मैं बताऊं कि अगर मेरा 0.39 वाटर सीमेंट रेशियो है, कोड ने बोला कि 0.5 के लिए कैलकुलेशन है, मींस 0.5 माइनस 0.39 तो 0.11 मेरा डिफरेंस हुआ, तो ईच 0.01 के लिए मेरे को इसको 0.5 बढ़ाना पड़ेगा। तो मेरा वाटर सीमेंट रेशियो है 0.39 है एंड 0.5 ये है, तो 0.022 मेरा एग्रीगेट्स बढ़ जाएगा। क्लियर? क्लियर सर। इज इट क्लियर गाइस? Yes, मैं कैलकुलेशन आपको दिखाऊंगा, कैलकुलेशन में भी दिखाऊंगा आपको कहां पे फर्क पड़ता है। ओके तो ये हो गया हमारा एक assumption जो हमने ले लिया। अभी नाउ हम क्या करने वाले, हमने जो फाइन एग्रीगेट का जो कैलकुलेशन किया था
सीव एनालिसिस का, उसका हम एक निचोड़ यहाँ पे है. वी आर एज्यूमिंग डेट के हमारा 10 mm एंड 20 mm का मटेरियल है, उसको हम इस तरह से मिक्स करेंगे, मतलब उसका परसेंटेज इस तरह हम फिक्स करेंगे कि उसको कंबाइनली अगर हम 10 mm की सीव में से पास करें तो आइडियली वो 40-45% वो मटेरियल पास हो जाना चाहिए. मीन्स कोड ये बोल रहा है कि आपका मटेरियल 25-50 उसका लिमिट है, कि आइडियली आपका 40% मटेरियल ऐसा हो जो 10 mm की सीव में से पास होना चाहिए. मतलब मेरा 10 mm तो बट ऑब्वियस पास होगा, और 20 mm में 40% ऐसा कोई मटेरियल है जो इसमें से पास होगा, तब जाके मेरा कंबाइंड ग्रेडेशन बनेगा. तो ये प्रैक्टिकली हम कर नहीं सकते, ये हिट एंड ट्रायल रहेगा, आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा. इसलिए मैंने बोला कि मिक्स डिजाइन ये सिंपल कैलकुलेशन नहीं है. जब तक आप उसको रियलाइज नहीं करोगे, जब तक मिक्स नहीं करोगे, आपको पता नहीं चलेगा. लेकिन उसके लिए हमने एक सॉल्यूशन किया है जो प्रैक्टिकली हम कर रहे हैं इंडस्ट्री में, कि मैंने ये चार्ट बना दिया है. चार्ट एज पर इस रेट 2016 है. अब इसको इंटरप्रेट कैसे किए, कैसे इसको समझेंगे, मैं आपको बताऊं. हम सैंड मतलब फाइन एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट, फ्रैक्शन वन, कोर्स एग्रीगेट, फ्रैक्शन टू, तीनों को हम मिक्स कर रहे हैं और उसको मैं पास कर रहा हूँ सीव में से. तो 40 mm में से मेरे को ऐसा है कि 100 mm पास होना चाहिए, 20 mm की सीव में से वो 95% पास होना चाहिए, 4.75 की सीव में से वो आइडियली 40% और उससे ज्यादा पास होना चाहिए, 600 μm में से वो 21% पास होना चाहिए. ये मेरा कैलकुलेशन है. पर ये मेरे को पता कैसे चलेगा, जब तो मैं मिक्स नहीं करूंगा तो ये लेबरिस टास्क हो जाएगा, मेरे को नंबर ऑफ ट्रायल करने पड़ेंगे. तो इसके लिए हमने सॉल्यूशन क्या किया है, ये ग्राफ. एक अर्जेंट कॉल है, मैं जस्ट अटेंड कर लेता हूँ, प्लीज. I hope all the points till this point are clear, guys. Yes, ma'am. Right? And देखिए वो जो water cement ratio वाला point है, please don't get confused. It has a straight relationship. Because देखिए अगर आपका water cement ratio कम हो रहा है और अगर आप अपने aggregates बहुत ज़्यादा fine और या छोटे size के use करते रहेंगे तो उससे क्या होगा, surface area बढ़ेगा. अब सरफेस एरिया बढ़ेगा तो आपको उतना ही ज्यादा पानी और सीमेंट का रेशियो चाहिएगा उसको कोट करने के लिए. बट चूंकि वाटर सीमेंट रेशियो कम हो रहा है, सो आइडियली योर रेशियो ऑफ वॉल्यूम ऑफ कोर्स एग्रीगेट टू फाइन एग्रीगेट हैज टू बी रेज्ड. आर यू गेटिंग इट? देयर इज अ स्ट्रेट रिलेशनशिप बिटवीन द स्पेसिफिक सर्फेस ऑफ योर एग्रीगेट्स एंड द वाटर सीमेंट रेशियो. बिकॉज जब आपके एग्रीगेट्स बहुत छोटे या फाइनर साइज के होते जाते हैं तो उनका स्पेसिफिक सर्फेस घटता जाता है. अब उस हर एक एग्रीगेट को कोट करने के लिए आपको वाटर सीमेंट का स्लरी बढ़ाना पड़ेगा रेशियो. बट हियर सिंस द वाटर सीमेंट इज रिड्यूसिंग, 0.5 के सामने आपका 0.39 है, तो आपको किसमें चेंज करना पड़ेगा? यू हैव टू बैलेंस द वॉल्यूम ऑफ योर कोर्स एग्रीगेट टू फाइन एग्रीगेट. इज इट क्लियर टू वन एंड ऑल? यस मैम. यस मैम. राइट राइट. ओके मैम, शैल आई कंटिन्यू? या या, यस मैम, राइट, प्लीज. ओके, तो राइटली सेड मैडम ने जो बताया कि स्पेसिफिक एरिया जो उसका सरफेस एरिया है, अगर उसका सरफेस एरिया बढ़ता है तो मेरे को कोटिंग मटेरियल ज़्यादा लगेगा. कोटिंग मटेरियल ज़्यादा लगेगा मतलब जो अगर मैं हाई ग्रेड में जाऊँगा, हाई ग्रेड कंक्रीट में, जहाँ पे मेरा सीमेंट पेस्ट ज़्यादा है तो मेरा एग्रीगेट का साइज छोटा हो जाएगा, और जहाँ पे मेरा एग्रीगेट साइज बड़ा है वहाँ पे मेरा सीमेंट पेस्ट कम रहेगा. तो आप देखोगे कि M10, M20, M25 ग्रेड में जो सीमेंट कंटेंट एंड पानी वाटर सीमेंट रेशियो, सॉरी सीमेंट कंटेंट एंड वाटर कंटेंट जो है एंड सैंड, उसका वॉल्यूम कम रहेगा. जैसे हायर ग्रेड में जाएंगे तो आपका ये वॉल्यूम बढ़ जाएगा, तो आपका सरफेस एरिया बढ़ाना पड़ेगा, तो आपको एग्रीगेट्स छोटे करने पड़ेंगे. तो हायर ग्रेड में आप देखोगे कि जनरली 10 और 12 mm एग्रीगेट्स ही यूज होंगे. ओवर एंड अबव M60 या M65 आप करोगे तो आप 20 mm यूज नहीं कर पाओगे, आपको 16 mm, 12 mm, 10 mm का ही ग्रेड यूज करना पड़ेगा. यस, कमिंग टू अवर पॉइंट,
कि जो मैंने आपको अभी चार्ट दिखाया, ये पहले मैंने जो चार्ट दिखाया था ये टेबुलर फॉर्म, तो टेबुलर फॉर्म से हमको हम कंक्लूजन पे नहीं आएंगे कि हमको कितना ऐड करना है, लेकिन इसी को अगर मैं ग्राफिकल फॉर्म में डाल दूं, ये ग्राफिकल फॉर्म कोड में नहीं दिया गया है, ये हमारा एक प्रैक्टिकल सॉल्यूशन है कि हमको कैसे पता चलेगा कि हमारा मिक्स कैसे बनेगा। तो ये मैंने एक आपको जो ब्लू लाइन दिख रही है वो है 20 mm, जो पिंक वाली दिख रही है वो है 10 mm, एंड जो आपको ग्रीनिश दिख रही है वो है सैंड। ये मैंने इनको दिखा दिया है स्क्रीन पे कि ये मेरा 20 mm है, अगर ये मेरा 10 mm है और ये मेरा सैंड है, मतलब फाइन एग्रीगेट है। अगर मैं मेरे को तीनों का कॉम्बिनेशन मटेरियल चाहिए तो कैसा होना चाहिए, तो कि सेंटर से पास होना चाहिए। अगर सेंटर से पास हो रहा है इट मीन्स कि मेरा एक मटेरियल होमोजीनियस मटेरियल बनेगा, मेरा इंटरलॉकिंग सही रहेगा। लेकिन अगर मैं वैल्यू में कुछ चेंज करूं, ये जो रेड लाइन है टुवर्ड्स सैंड चल जाएगी, तो क्या होगा, मेरा मटेरियल एक्स्ट्रा कोहेसिव हो जाएगा, सैंडी मटेरियल हो जाएगा, तो मेरे को कोहेसिव तो मिलेगा लेकिन मेरा स्ट्रेंथ गेन नहीं होगा क्योंकि वो सैंडी हो रहा है। वैसा वर्षा अगर ये रेड लाइन टुवर्ड्स 20 mm आ रहा है, इट मीन्स इट शोज कि मेरा कॉन्क्रीट हार्श हो जाएगा, पूरा कपची कपची अलग हो जाएगा। तो मेरे को कॉन्क्रीट का ऑल इन वन ग्रेडेशन ऐसे रखना है कि सेंटर से पास हो, और सेंटर से पास होगा तो ही जाके हमारा कॉन्क्रीट सही बनेगा। क्लियर? मैंने टेबुलर फॉर्म को ग्राफिकल में कन्वर्ट कर दिया जिससे मेरे को पता चले मेरा मटेरियल कहाँ जा रहा है। ये कोड में नहीं दिया गया, ये टेबुलर फॉर्म कोड में नहीं है, जस्ट इंटरप्रिटेशन ऑफ टेबुलर फॉर्म कन्वर्टेड इन टू द ग्राफिकल फॉर्मुलेशन, ग्राफिकल में उसको चेंज कर दिया है हमने। यस, अभी जो मैडम ने आपको बताया मैं फिर उसको रिटेक करूंगा कि जैसे आप देखो कैलकुलेशन में कि कोर सैटेलाइट का वैल्यू था 0.62, क्योंकि हमारा वाटर सर्वर रेशियो डिक्रीज हो चुका है 0.11, सो करेक्टेड परसेंटेज ऑफ कोर सैटेलाइट इंक्रीज बाय 0.22। जैसे मैडम ने बताया कि 0.01 अगर मेरा चेंज हो रहा है तो मेरे को उतना बढ़ाना पड़ेगा, तो फाइनली मेरा एग्रीगेट कंटेंट है, कोर्स एग्रीगेट कंटेंट कम्स 0.642 एज पर आईएस 2019। अगर मेरे को पंपेबल कॉन्क्रीट करना है, ये पंपेबल क्या है मैं आपको बताऊं, कॉन्क्रीट हम प्रोड्यूस करते हैं उसको हम प्लेस किस तरह करते हैं वो भी एक इंपॉर्टेंट टास्क है, मैंने जो पहले ही बताया था। अगर कॉन्क्रीट में सीधा बना के बाद में डायरेक्ट डंप कर रहा हूँ कोई जगह पे, तो मेरे को कोई ज्यादा एक्स्ट्रा प्रिकॉशन रखने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मेरे को कॉन्क्रीट को पंप करना है या बूम प्रेशर से हाई राइज बिल्डिंग में पहुंचाना है पाइपलाइन के थ्रू, तो कॉन्क्रीट मेरा पंप होना चाहिए, मतलब कॉन्क्रीट पाइपलाइन से पास होना चाहिए, तो वो होगा पंपेबल कॉन्क्रीट। तो कोड ये बोल रहा है, कोड में लिखा है कि इफ यू पंप द कॉन्क्रीट देन योर कोर्स एग्रीगेट कंटेंट शुड यू कैन रिड्यूस बाय 10% एंड बेस्ड ऑन अवर एक्सपीरियंस, कि ये हमारे ऊपर है कि हम कितना उसको रिड्यूस करें, हमको पता है कि कितना फाइन्स इसमें है, पर कोटे लिमिट दिया कि 10% आपको इसको आप रिड्यूस कर सकते हो, तो कोर्स एग्रीगेट वैल्यू इतना कम हो जाएगा और फाइन एग्रीगेट इतना बढ़ जाएगा। तो आप देखो हमारे केस में हमने 0.9%, मतलब हमारा जो वॉल्यूम है हमने 10% एग्रीगेट कम कर दिया और फाइन एग्रीगेट बढ़ा दिया, दस अवर फाइनल एग्रीगेट कोर्स एग्रीगेट इज 58% मोटा मोटी एंड फाइन एग्रीगेट इज 42%। सम प्रिंसिपल है पंपेबल कॉन्क्रीट के, कि पंप के लिए पंपेबल कॉन्क्रीट के लिए हम क्या ध्यान रखना पड़ेगा, तो सबसे पहले है कि जो हमारा फाइन्स है मतलब सीमेंट प्लस फाइन एग्रीगेट जिसमें जो स्मॉलर पार्टिकल है 300 माइक्रोन के नीचे, उसका सबका सबमिशन 450 kg/m³ आना चाहिए अप्रोक्सीमेट। अगर 450 kg के आसपास अगर मेरा फाइन मटेरियल रहता है तो ही वो पंप कर पाएगा, मिनिमम वाटर भी 0.2 से अगर नीचे जाता है तो वो पंप करने में दिक्कत हो सकती है। अगर हम एडमिशन नहीं डाले तो, एडमिशन डालेंगे तो आसानी से पंप हो सकता है। तो ये जनरल रिक्वायरमेंट है टू मेंटेन द लुब्रिकेशन इन अवर कॉन्क्रीट पेरीफरी, जो कॉन्क्रीट पंप में से पास होगा उसकी पेरीफरी में एक लुब्रिकेशन रहना चाहिए, तब जाके ही ये कॉन्क्रीट पंप हो पाएगा। तो ये मोटी मोटी जो चीज थी हमने सेट कर दी, क्या हमने सेट कर दिया, तो हमने सबसे पहले पानी सेट कर दिया कि 170 जाएगा, सीमेंट सेट कर दिया हमने के 436 kg/m³ जाएगा, हमने एग्रीगेट भी सेट कर दिया कि कोर्स एग्रीगेट हमारा 58% रहेगा एंड फाइन एग्रीगेट 42% रहेगा। क्लियर? यहां तक हमने सारी चीज फिक्स कर दी। अब कोड ने ये बोला है कि अगर आपका 20 mm एग्रीगेट है
तो आपका एंट्रेप एड 1% आपको एज्यूम करना है, मीन्स 1% उसमें वॉइड्स रहेगा, वो आपको इनिशियली एज्यूम करना है. फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन 1978 के कोड में ये था, देन आफ्टर 2003 से इसको नलीफाई कर दिया गया और री इंट्रोड्यूस इन 2019 कोड, क्योंकि सर्टेन एयर कॉन्क्रीट में रहेगा ये एज्यूम को करना ही पड़ेगा. तो अब सिंपल कैलकुलेशन पे चले जाएंगे हम. सबसे पहले जो हमने वॉल्यूम एज्यूम किया था 1 मीटर बाय 1 मीटर बाय 1 मीटर, तो उसमें से 1% एयर निकल गई तो बचा 0.99 क्यूबिक मीटर, इतना मटेरियल हमको उसमें फिल करना है. तो सबसे पहले सीमेंट 436 सीमेंट है केजी. अब सरप्राइजिंग कॉन्क्रीट ऐसी चीज है जो बनती केजी में है, आपको हर एक चीज केजी में करना है, लेकिन जब वो नापा जाता है और उसको सेल करना है तो वो वॉल्यूम में जाएगा, मेजरमेंट वॉल्यूम में होगा. तो सीमेंट जो है 436 डिवाइड बाय उसका जो स्पेसिफिक ग्रेविटी डिवाइड बाय 1000, तो आपका 0.14 सीमेंट आएगा वॉल्यूम सीमेंट का. सेम वाटर का आएगा 0.170 वॉल्यूम ऑफ एडमिक्चर. जनरली एडमिक्चर का स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.1, 1.08, 1.12 के आसपास रहता है. तो सारे जो बेसिक मटेरियल है सीमेंट वाटर एडमिक्चर उसका मैंने वॉल्यूम कर लिया और उसको मैंने मेरे 0.99 वॉल्यूम में से उसको माइनस कर दिया. अब नाउ माय वॉल्यूम फॉर एग्रीगेट इज 0.675. क्लियर यहां तक? सिंपल कैलकुलेशन है, इसमें कुछ ज्यादा आपने को दिमाग लगाना नहीं है, मेरे को कैलकुलेशन ही मैंने किया. अब जो दिमाग लगाना है वो चीज है मेरा वेट ऑफ एग्रीगेट, वो क्या है. तो 0.67 क्यूबिक मीटर मेरे को जो वॉल्यूम फिल करना है उसमें मेरे को कितना केजी मटेरियल जाएगा. तो यहाँ पे स्पेसिफिक ग्रेविटी का रोल आएगा कि मेरा सैंड का जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है उसका 42% एंड कोर्स एग्रीगेट एंड फाइन एग्रीगेट जो कंबाइन है उसका स्पेसिफिक ग्रेविटी उसका 58%. ये मेरे को मिक्स करना पड़ेगा कि कितना एवरेज स्पेसिफिक ग्रेविटी हो रहा है. इन अवर केस इट्स बिकम्स 2.79, जैसे 2.65 फाइन एग्रीगेट का रहता है जनरली एंड कोर्स एग्रीगेट का 0.9 रहेगा. अरे हाँ यस, 2.9 रहेगा. तो उसका एवरेज आउट करेंगे हम परसेंटेज के हिसाब से, तो इट्स बिकम 2.79 स्पेसिफिक ग्रेविटी मल्टीप्लाइड बाय 0.675, ये जो मेरा वॉल्यूम है, और मैं उसका डेंसिटी से डिवाइड कर दूंगा, कैलकुलेट कर लूंगा, तो हो जाएगा मेरा वॉल्यूम वेट 1883. अब सिंपल मेरे को पता चल गया कि 436 सीमेंट है, 170 वाटर है एंड 1883 मेरा एग्रीगेट है. तो 183 में 42% मेरा फाइन एग्रीगेट है, रिमेंस जो एग्रीगेट है उसमें 45-55 का मैंने रेशियो ले लिया कि 10 mm मेरा 45% है और 490 केजी पर क्यूबिक मीटर एंड 599 केजी पर क्यूबिक मीटर. तो ये मेरा मिक्स डिजाइन अभी कंप्लीट हो चुका कि सीमेंट 436, सैंड 799, 10 mm 490, 20 mm 599, वाटर 170 एंड एडमिशन 4.36. Thus, finally, our density of concrete is 2496 kg per cubic meter. Friends, ये है एक डिजाइन के लिए पर्टिकुलर. अगर यही चीज में अगर मैं नॉर्थ में जाके करता हूँ तो मेरा स्पेसिफिकिटी कम हो जाएगा. मेरा ये डेंसिटी मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि दो फ्रेंड है, आप एज्यूम कर लीजिए दो फ्रेंड है सेम प्रोजेक्ट पे है, सेम कंपनी में, अलग अलग साइट है, एक अहमदाबाद में है, एक दिल्ली में है और एक नीचे चले जाइए आप केरल के साइड, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी यहाँ पे चेंज होगा. तो अगर मयूर यहाँ पे काम कर रहा है तो मेरा डेंसिटी 2500 केजी पर एम क्यूब हो रहा है, मेरा फ्रेंड जो नॉर्थ में काम कर रहा है उसका डेंसिटी 2400 हो सकता है, 2450 हो सकता है, और अगर साउथ में चले गए तो डेंसिटी 2600 हो सकता है. समझे मैं क्या बोल रहा हूँ कि सेम क्यूबिक मीटर वॉल्यूम के लिए मेरा जो मटेरियल है वो वेरी हो रहा है. ऐसा फिक्स है कि 2500 केजी मतलब एक क्यूबिक मीटर हो गया. अगर मैं नॉर्थ में चला जाऊंगा तो 2450 से स्टार्ट होगा, 2400 भी होगा, और साउथ में मैं नीचे चला गया तो वो 2600 भी हो जाएगा, क्योंकि वहां ऊपर पोरस मटेरियल है ड्यू टू रिवर, नीचे रॉकी एरिया है, तो मेरा स्पेसिफिक ग्रेविटी वहां पे वेरी हो रहा है. ऊपर कम होगा, ऊपर कम स्पेसिफिक ग्रेविटी रहेगा वैल्यू, तो कम मटेरियल में मेरा बढ़ जाएगा वॉल्यूम. क्लियर यहां तक? एक एग्जाम्पल दे दूं कि एक मैं कोई पर्टिकुलर वॉल्यूम ले लूं, उसमें मैं चने भरूं, तो चने का वेट कितना आएगा, मान लीजिए 10 kg, 10 किलो चना एक पर्टिकुलर वॉल्यूम को भर देगा, लेकिन वहां पे मैं थर्मोकोल के डाल दूं बबल्स तो उसका वेट कम रहेगा क्योंकि स्पेसिफिक ग्रेविटी चेंज है.
और कोई भी हमारा डिजाइन हो उसमें जो बेसिक लाइन रहती है वो मैं आपको थोड़ा बता दूं, क्योंकि ये लाइन आपको कहीं पे भी स्टैंडर्ड डिजाइन आप करोगे वहां पे दिखने को मिलेगी। द अबव मेंशन कोर्स एंड फायरिंग एग्रीगेट आर इन एसएसडी कंडीशन, मींस सिचुएशन सरफेस ड्राई कंडीशन, तो अगर वो वेरी जो मॉइस्चर है वो आपका कैलकुलेशन करना पड़ेगा। इट्स डिपेंड्स अपॉन सोर्स, इफ सोर्स चेंज आपका डिजाइन भी थोड़ा चेंज हो सकता है। क्लियर यहां तक मैडम? यहां तक हमारा क्लियर है हमने जो बताया वो कैलकुलेशन? यस यस यस। एनीबॉडी इज हैविंग एनी डाउट प्लीज, बहुत फ्रेंकली देखिए मयूर भाई इतना ब्यूटीफुली सेशन कंडक्ट कर रहे हैं और वो आपको कंप्लीट राइट्स दे रहे हैं टू आस्क हिम टू इंटरवीन। सो एनीबॉडी फ्रॉम दिस 102 अटेंडीज व्हिच आर प्रेजेंट, कुछ भी डाउट है तो यस रोहित, प्लीज रोहित गो अहेड। अभी हम थोड़ा की पहुंचे हैं, अभी हमारा पिक्चर बाकी है। मयूर भाई यस मयूर भाई वन सेकंड, रोहित छरिया हैज अ क्वेश्चन टू आस्क। यस यस रोहित बोलो। हेलो सर, ये अपने जो वोटर कंटेंट मींस के वोटर का जो अमाउंट हमने डिस्कस किया था, मींस के नक्की किया था, वो कैसे किया था वो समझा दोगे एक बार फिर से? 170 लीटर। ग्रेट ग्रेट ग्रेट, मैं फिर से बता देता हूं। आप कैलकुलेटर अपने हाथ में रखिए। यस सर, मैंने कोड ये बोल रहा है कि आपको अगर 50 एमएम का स्लम चाहिए होगा तो आपको 186 पानी डालना ही पड़ेगा, ठीक है? सिंस यू आर यूजिंग मैक्सिमम एग्रीगेट साइज 20 एमएम, तो 20 एमएम के लिए मैंने पानी ले लिया 186। अब ये तो मेरा 50 एमएम स्लम के लिए है, पर मेरे क्लाइंट ने मेरे को बोला कि मेरे को तो 125 एमएम का स्लम चाहिए, जो आपने स्टार्टिंग में देखा डिजाइन स्टिपुलेशन में। तो 125 माइनस 50 करूंगा तो मेरा आ गया 75 एमएम स्लम मेरे को बढ़ाना है। चूंकि कोड ये बोल रहा है कि हर 25 एमएम स्लम के लिए आपको 3% पानी बढ़ाना पड़ेगा, तो मेरा पानी कितना बढ़ाना पड़ेगा अभी डिफरेंस में? 3 times, मतलब 9%। तो 186 प्लस 9% उसका कीजिए 186 का, तो इट्स बिकम 203। क्लियर? यस सर यस। 186 प्लस 9% की जो 203 पानी हो चुका। क्लियर? अब आपने एज्यूम किया है कि मैं एडमिशर जो यूज कर रहा हूं, अगर मैं ये एडमिशर मेरा सुपर प्रोसेसर है, मैं ये जैसे डालूंगा तो उसका वर्क है कि हर एक एडमिशर का एक प्रॉपर्टी होता है कि वो कितना पानी रिड्यूस करेगा, और वो आपको एडमिशर कंपनी बताती है कि सर ये मेरा एडमिशर यूज करो आपका 15% पानी कम होगा, 20% कम होगा, अगर अब गैलियम की बात करो तो 30% पानी कम होगा। तो ये डिजाइन है, हम जो पानी यूज कर रहे हैं वो 16 यूज कर रहे हैं वो 16% पानी रिड्यूस कर रहा है। इट मींस कि मेरा 203 लीटर अगर मेरा पानी है तो मेरा आइडियल पानी हो जाएगा 0.84, 203 इनटू 0.84 कम्स टू 103। क्लियर किया आपने? यस सर। बराबर पता चल गया कैसे 170? यस यस सर, 16% को डिडक्ट करना पड़ेगा ना 203 में से, तो 170 आ जाता है। परफेक्ट। अब मैं छोटा सा एक चेंज बताता हूँ। यहाँ पे मैंने एक्स कंपनी का एडमिशन लिया था जिसका मैंने बोला कि 16% पानी रिड्यूस हो रहा है, और उसके लिए आपने मेरे को 50 रुपए पे किए एडमिशन का कॉस्ट। अब मैंने सोचा कि नहीं यार, मेरे को तो पानी कम और करना है, भले मेरा कॉस्टिंग बढ़े मेरे को उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मेरा अल्टीमेट स्ट्रेंथ आना चाहिए और ज्यादा आना चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, कोई मैं हायर एडमिशन परचेस करूंगा जिसका कॉस्टिंग 80-90 रुपए रहेगा, और वो क्लेम करेगा कि सर मेरी डिजाइन मेरा एडमिशन यूज करने से आपका 25% पानी कम होगा। तो मेरे डिजाइन में क्या चेंज आएगा कि 203 इंटू 0.75 मेरा वाटर हो जाएगा 152, समझे आप? 152 हो जाएगा, एग्रीड? 152। और 152 के अगर मैं वाटर टेम्परेचर चेंज करूंगा तो मेरा सीमेंट कंटेंट आ जाएगा 390। तो अगर मैं कोई अच्छा एडमिशन यूज कर रहा हूँ, हायर क्वालिटी का एडमिशन यूज कर रहा हूँ, तो बाय गेटिंग द लीवरेज ऑफ पर्टिकुलर एडमिशन रिड्यूसमेंट ऑफ वाटर, मैं मेरा सीमेंट कंटेंट भी कम कर सकता हूँ विदाउट किलिंग क्वालिटी। अंडरस्टूड? यस सर। तो रोल ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इन चार्ज इज विदाउट किलिंग द क्वालिटी ऑफ कॉन्क्रीट इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेंथ, इन टर्म्स ऑफ वर्केबिलिटी, इन टर्म्स ऑफ सेटिंग, मेरे को उसको ऑप्टिमिस्टिक करना पड़ेगा। अभी ये जो मैंने डिजाइन दिया है उसमें आप देख रहे हैं कि M40 में 436 kg है। डियर फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, प्रैक्टिकली ये तो हो गया हमारा एज्यूम्पशन पे,
पर मैं आपको स्टैंडर्ड डिविजन का एक इंपॉर्टेंस बताऊँ कि अगर स्टैंडर्ड डिविजन मैंने एज्यूम किया था, लेकिन अगर मैं ओवर पीरियड देखूंगा कि मेरा स्ट्रेंथ तो सही जा रहा है तो मेरा स्टैंडर्ड डिविजन कम होगा, तो उसके लिए मेरा टारगेट स्ट्रेंथ कम होगा, टारगेट कम होगा तो मेरा डिजाइन चेंज हो जाएगा। दैट्स व्हाई आई एम बिकम टू कंक्लूड दैट कि सीमेंट कंटेंट मेरा 420 425 केजी होगा, क्लियर। अगर मेरा स्टैंडर्ड डिविजन कम हो जाएगा तो मेरा होगा कि नहीं सीमेंट कम? यस सर। अब इसका फायदा मैं आपको बताऊं, मैंने पहले आपको बोला कि आप कोई साइट पे गए हो जहां पे 20,000 क्यूबिक मीटर का कंक्रीट 2 साल में आपको कंप्लीट करना है और आपने 3 महीने से आपको कोई आपके पास कोई डेटा नहीं था, आपने 3 महीने से एज्यूम किया कि भाई मेरा सीमेंट में इतना सीमेंट यूज करूंगा, मतलब मेरा एज्यूम स्टैंडर्ड डिविजन 48, तो मेरे को पता चला ओवर 3। मयूर भाई यस यस लेकिन अगर कोड स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि M40 ग्रेड के लिए हमें 5 लेना है स्टैंडर्ड डिविएशन, तो कैन बी रिड्यूस दैट? यस यस, मैं आपको बताऊ, चालू रखिए एक मिनट, वही तो फॉर्मूला बताया मैडम मैंने आपको, आपको स्क्रीन दिख रहा है मेरा? अभी तो आपका वो वाला स्लाइड दिख रहा है कि मिक्स प्रोपोर्शंस फॉर 1 क्यूबिक, हाँ अभी कुछ चेंज हुआ। यस मयूर भाई, दिख रहा है? दिख रहा है जी जी जी, स्टैंडर्ड डिविएशन वाला दिख रहा है वो स्क्वायर ऑफ वेरिएशन डिविएशन। तो ये एक फॉर्मूला है, जब मैं कोई साइट पे चला गया, मैं आपको एक प्रैक्टिकल चीज बता रहा हूँ, मैं कोई एक साइट पे चला गया मेरे पास कोई डेटा नहीं है तो मैं क्या करूंगा, कोड ऐसा बोल रहा है कि आपको मिनिमम 30 रिजल्ट चाहिए, तो 30 रिजल्ट मतलब कोई ग्रेड का 30 रिजल्ट मतलब 30 कास्टिंग चाहिए, तो प्रैक्टिकली साइड पे वो जो टेन्योर है वो 2 से 3 महीना हो जाता है, तो मैंने 48 का जो एज्यूम्पशन किया था बराबर टारगेट स्ट्रेंथ, मेरे को एक्चुअल चाहिए तो 40 ही बराबर, तो उसके चलते मैंने डिराइव किया कि मेरा एक्चुअल स्टैंडर्ड डेविएशन थ्रू ये फॉर्मूला 4.34 आ रहा है, जो मैंने एज्यूम किया था कितना हमारे केस में 5, तो ये केस में मेरा 4 आ रहा है, 4.3 आ रहा है, तो अगर मैं 4.3 करूंगा तो मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन कम हो चुका, मेरा टारगेट स्ट्रेंथ कम हो चुका, तो ये हम चेंज कर सकते हैं। और अगर ये मेरा स्ट्रेंथ कम हो चुका, खाली एक जगह पे चेंज नहीं होगा जहां पे गवर्नमेंट साइट होगी, गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में आपका टेंडर में फिक्स लिख रहता है कि मेरा स्टैंडर्ड डेविएशन फिक्स है तो आप चेंज नहीं कर सकते हो, बट अगर आपका कंसल्टेंट है, आपका कोई प्राइवेट साइट है, आपका प्रोजेक्ट है, इंस्टीट्यूट है, तो आप इसको वेरी कर सकते हो, एंड दैट इज द क्वालिटी इंचार्ज का रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गॉट इट मैम? हेलो, राइट राइट मयूर भाई, सो ओनली ये कर दे हाउ मच द डेविएशन इज कमिंग, राइट? यस, मैं ऐसा बोल रहा हूँ मैडम कि मेरे पास कोई डेटा नहीं है, मैंने M40 डिजाइन किया 40 के लिए, तो मैंने पहले ही सोच लिया कि मेरे को 48 तो करना ही है एज पर आईएस बराबर, अब 48 के चलते मैं ओवर पीरियड 3 महीने के बाद मेरे को पता चला कि मेरा 6000 क्यूबिक मीटर कंक्रीट हो चुका है, अब मेरे को पता चला कि मेरा क्वालिटी कंट्रोल अच्छा है, यहाँ पे मैं स्टैंडर्डाइजेशन मेरा कम आ रहा है, तो मैं सीमेंट कंटेंट कम कर सकता हूँ, और सीमेंट कंटेंट अगर मैं 20 kg भी कम करूँ तो 20 kg का कॉस्टिंग आप सोच लीजिए 140 रुपीज होता है, 150 रुपये होता है, 150 रुपए, और मेरा 15,000 क्यूबिक मीटर कॉन्क्रीट बचा हुआ है, तो आप जस्ट कैलकुलेट कीजिए 15,000 × 140 रुपीज, आप 21 लाख रुपए बचा सकते हैं विदाउट किलिंग क्वालिटी। राइट राइट मयूर भाई, यस यस, विदाउट किलिंग क्वालिटी, आपने आपका फैक्चुअल डेटा, फैक्चुअल मीन्स फैक्ट प्लस एक्चुअल, आपने आपके फैक्चुअल डेटा को यूज किया और आपको पता चला कि मेरा क्वालिटी कंट्रोल सही है, तो मैं इसको कम क्यों नहीं करूं? सिंपल, मैंने जो आपको रोटी का एग्जांपल दिया कि अब आपकी एक्सपर्टीज आ चुकी है तो आपको 20 रोटी बनाने, तो आप थोड़ा ही उतना ही आता बना लीजिए जितना आपको रिक्वायरमेंट है, पर आपका जब एक्सपर्टीज नहीं था तो आपने ज्यादा लिया, क्योंकि आपको पता है कि 2-3 कच्ची होगी, 2-3 जल जाएगी, 2-3 सही नहीं बनेगी, तो आपने डिविजन आपने पहले ज़ूम किया था ज्यादा, पर आप कम कर सकते हो, दैट्स द क्वालिटी एंड मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इंचार्ज, कि आपको ऑप्टिमिस्टिक डिजाइन लाना पड़ेगा। यहाँ पे हमने 436 केजी लिया है, मैं आपको आइडियली बताऊं कि मार्केट में 415 से लेके 425
के बीच में ये डिजाइन घूम रही है। अभी हम 415 केजी में भी M40 डिजाइन ला सकते हैं और उसका 46 एमपीए स्ट्रेंथ ला सकते हैं। हम कोई क्वालिटी से हम कोई छेड़खानी नहीं कर रहे हैं, बट टू कंट्रोल अवर क्वालिटी पैरामीटर हम इसको प्रिसाइसली डिराइव कर सकते हैं। क्लियर? थोड़ा हम आगे बढ़ेंगे, ये तो हमारे पास टाइम थोड़ा शॉर्ट है। मैडम ये लिंक क्लोज हो जाएगा तो एग्जैक्ट 1 o'clock? नहीं नहीं, नॉट एट ऑल मोहित भाई, नॉट एट ऑल। ओके ओके। और आई होप कि कोई बोर नहीं हो रहा है आपको, मतलब ऐसा नहीं लग रहा है कि ये थोड़ा, क्योंकि मिक्स डिजाइन ऐसा है कि 1-2 घंटे में समझ नहीं आएगा, आपका टाइम जाएगा इसमें। नहीं मेहर भाई देखिए, अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूं तो बिल्कुल भी बोरिंग नहीं जा रहा है। इनफैक्ट मुझे तो लगता है कि एब्सोल्युटली इसी तरीके से मिक्स डिजाइन पढ़ाया जा सकता है। एंड आई कैन अंडरस्टैंड कि स्टूडेंट्स को जो थोड़ा बहुत, लेकिन वो क्या है कि वो लोग एक बार हम हेल्थ कैलकुलेशन करवा देंगे ना उनको कमिंग लेक्चर्स में, तो उनको ग्रिप आई जाएगी। सो शेयर भी कर दूंगा प्रेजेंटेशन। हाँ मई भाई, ये आपने बहुत ही अच्छा बोला कि इट वॉज इनफैक्ट, क्योंकि अगर आप पूछेंगे तो आई माई सेल्फ वॉज टेकिंग स्क्रीन शॉट्स, लेकिन नाउ सिंस यू आर शेयरिंग द पीपीटी आई थिंक स्टूडेंट्स शुड ऑल्सो बी रिलीव्ड। राइट, जस्ट पवार, यू वॉन्टेड टू स्पीक समथिंग? सर वो पिछली वाली स्लाइड में एग्रीगेट का वेट निकालने के लिए एवरेज स्पेसिफिकेशन लिया था ना सर, वो समझा दीजिए ना। सिक्योरिटी ऑफ कंबाइंड ग्रेडेशन वाला, ये वाला 2.79? हां यस सर। ओके, मैं फिर से तुमको एक बताता हूं, आपके पास कैलकुलेटर है? यस सर। ठीक है, तो आप क्या कीजिए, 2.65, मैं आपको पहले बता रहा हूं कर क्या रहे हैं। हम ये कर रहे हैं कि 0.675 जो वॉल्यूम है जिसमें हमको एग्रीगेट भरना है, तो वो एग्रीगेट कौन सा है, फाइन एग्रीगेट है एंड कोर्स एग्रीगेट है, फ्रैक्शन 1 फ्रैक्शन 2। तो मैं हर एक का परसेंटेज निकाल रहा हूँ कि मेरे को पता है कि 42% सैंड लेना है तो उसका स्पेसिफिकिटी है 2.65, 58% मेरे को कोर्स एग्रीगेट लेना है तो उसका स्पेसिफिकिटी है 2.9, तो उसका मैं परसेंटेज निकालूंगा तो मेरा एवरेज स्पेसिफिकिटी 2.79 आएगा। आप एक बार कैलकुलेट कीजिए, आपको पता चल जाएगा। मैं भी कैलकुलेट करके आपको फिर से बता रहा हूँ कि 42% आप 0.65 लीजिए एंड 58% आप ये लीजिए परसेंटेज। 42% 42% 2.65 हाँ, तो आपका 0.053 है। यस सर। यस सर, 2.79 आ गया। यस सर, आ गया ना। ओके, आगे बढ़े। यस सर, तो यहां तक आई होप कि आपको ऑलमोस्ट कॉन्सेप्ट पता चल गया है। भले कैलकुलेशन आप बाद में करें, मैम आपको प्रेजेंटेशन भी शेयर कर देंगे तो वो कोई इशू नहीं, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट पता है कि कैसी वैल्यू किस तरह है और उसका सिग्निफिकेंस क्या है। तो ये हम अभी थोड़ा, मतलब अभी हम पिक्चर तो हमारा बाकी है, हम 80% ही पहुंचे हैं। आगे जो मैं बताने वाला हूँ वो थोड़ा प्रैक्टिकल चीज है कि हमने जो बोला कि हमारा जो मटेरियल है वो SSD कंडीशन में है, मतलब सेचुरेटेड सरफेस ड्राई कंडीशन, पर प्रैक्टिकली आइडियली आपको ऐसा कंडीशन कहीं पे मिलेगा नहीं। आपका रेनी सीजन होगा तो आपका फ्री मॉइस्चर ज्यादा होगा, वाटर एब्जॉर्प्शन कम रहेगा। वाइस वर्सा आपका अगर समर सीजन रहेगा तो वाटर एब्जॉर्प्शन हाई रहेगा एंड फ्री मॉइस्चर कम रहेगा, तो आपको उसके चलते कैलकुलेशन करना पड़ेगा जिसको बोलते हैं वाटर करेक्शन। तो वाटर करेक्शन मीन्स, दिख रहा है मेरा स्क्रीन आपको? यस सर। तो हमने जो हमारा SSD कंडीशन मटेरियल था सैंड 799, 10 mm था 490, वाटर था 170, तो इसका हम करेक्शन करेंगे, वाटर एब्जॉर्प्शन कितना परसेंट है, फ्री मॉइस्चर कितना है, तो सर्टेन करेक्शन हैज टू बी रिक्वायर्ड ऑन डेली बेसिस। तो आपको पता चलेगा कि अगर मेरा सेम डिजाइन है और मैं गर्मी में काम, मतलब समर सीजन में मैं काम कर रहा हूँ तो वाटर 180 हो जाएगा। अगर मैं उल्टा बोलूँ कि अगर मेरा बारिश चल रहा है तो भी सेम डिजाइन चलेगा लेकिन पानी हो जाएगा 160 और 155। तो ये करेक्शन मेरे को डेली बेस पे करना पड़ेगा क्योंकि मेरा जो स्टैंडर्ड डिजाइन है वो तो 170 वाटर ही रहेगा। तो ये डेली फ्लक्चुएट अपने को करना पड़ता है, RMC प्लांट में ये चीज मेजर होती है डेली बेस। और ये मिक्स प्रोपोर्शन का जो छोटा बैच बना रहे उसका कैलकुलेशन है कि एक छोटा बैच हम बनाएंगे, इसको कैसे नोटिंग करेंगे। तो फ्रेश कॉन्क्रीट में हमको इसका इनिशियल स्लम देखना है,
वन आवर के बाद क्या स्लंप रहेगा, 1.5 मतलब आधे घंटे के बाद, एक घंटे के बाद, डेढ़ घंटे के बाद क्या स्लंप रहेगा, वो भी हमको नोट डाउन करना है। हर एक के हमको, हर एक जो भी हम ट्रायल करेंगे उसके 3 सेट हमको बनाने हैं, टोटल 9 क्यूब बनाने हैं, 9 क्यूब, जिसमें 3 डेज के लिए 3 क्यूब, 3 डेज के लिए 7 डेज के लिए 3 क्यूब एंड 20 डेज के लिए 3 क्यूब, और उसका एवरेज आउट स्ट्रेंथ हमको यहाँ पे नोट डाउन करना है। तो यहाँ पे हमारा मिक्स डिजाइन का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका। अब मेरे को थोड़ा एडिशनल जो बताना है कि हम कितना भी अच्छा डिजाइन करें, लेकिन जो जो क्यूब में हम भरने वाले, अगर वो क्यूब सही नहीं होगा, उसका डायमेंशन सही नहीं होगा, अगर आप अपने लैब में भी देखोगे तो आपको पता चलेगा कि अगर उसका प्रॉपर मेंटेनेंस नहीं हुआ है, तो आपको लेफ्ट साइड पे जो दिख रहा है कि आपका क्यूब कैसे होने चाहिए और साइड पे एक्चुअल में कैसे होते हैं, तो उससे आपको फर्क पता चल जाएगा कि उससे भी आपका रिजल्ट वेरी हो सकता है। ये कंसिस्टेंसी के बारे में, लेकिन ये हमारा अभी इससे रिलेवेंट नहीं है, सीमेंट के लिए है, जो मैडम ने बोला यही चीज हम यहाँ पे दिखा रहे हैं। क्लियर यहां तक सबको? क्लियर यहां तक तो हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा। डियर स्टूडेंट्स, अगर इस पॉइंट तक किसी को कुछ भी डाउट है प्लीज पूछ लीजिए, प्लीज। मयूर सर। यस मैम, बोलिए। मेरे को जस्ट एक चीज बताइए, बिकॉज ये जनरली बहुत, ये दो क्वेश्चंस बार बार आते हैं। मान लीजिए मैं जब कंस्ट्रक्शन कर रही हूँ, तो मैं कोई, मेरी सोर्सिंग ऑफ मटेरियल ऐसा है कि मुझे जोन टू का सैंड मिलता ही नहीं है, एंड इवन इफ आई एम गेटिंग, जी जी मयूर भाई, हाँ बोलिए बोलिए मैम। नहीं तो मयूर भाई, इन दैट केस व्हाट शुड बी द कॉल एज अ क्वालिटी कंट्रोल इंजीनियर, अगर मुझे जोन वन, जोन थ्री या जोन फोर का सैंड मिल रहा है? एंड सेकेंडली, what is the, मतलब कोड तो कहता है कि अगर सैंड का फाइननेस मॉड्यूलस 3.2 से ज्यादा जाए तो वो सैंड आप यूज नहीं कर सकते, आई मीन आरसीसी कंस्ट्रक्शन के लिए, राइट? लेकिन लेकिन ऑफ लेटली मयूर भाई, हम लोग ये देख रहे हैं कि जब हमारे पास मिक्स डिजाइन आते हैं, तब हम देखते हैं कि तरह तरह के सैंड, जैसे कि मैन्युफैक्चर सैंड हुआ या सिलिका सैंड हुआ, वो रेकमेंड करते हैं, तो उसका फाइननेस मॉड्यूलस अगर आप इंडिविजुअली देखें तो वो 3.2 से कई ज्यादा होता है। सो इन दैट केस हमें क्या कॉल लेना चाहिए? एग्रीड मैडम, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने जो अभी पहले ही बोला था कि क्वालिटी कंट्रोल इंचार्ज, मतलब उसका प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वॉट एवर विच एवर टाइप ऑफ मटेरियल आई एम गेटिंग, सबसे पहले मेरे को उसको टेस्ट करना है। अगर मैं, मेरे टेस्ट पैरामीटर में वो फेल हो रहा है, मतलब प्रॉपर नहीं आ रहा है, तो मेरे को दूसरा ऑप्शन ढूंढना है। अगर दूसरा ऑप्शन भी नहीं है, मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, जैसे मैं अब मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूं कि मेरा फर्स्ट पोस्टिंग निर्मा शुद्ध नमक में था, मतलब आई एम बिलोंग्स टू जेएमसी कैंपस से मेरा सिलेक्शन हुआ था, और मैं जेएमसी प्रोजेक्ट में था, निर्मा शुद्ध नमक भावनगर। तो अब दरिये के पास, मतलब सी, नियर टू सी मेरा जो साइट है, वहां पे मेरे को कोई ऑप्शन है ही नहीं, मेरे पास एक ही टाइप का एग्रीड्स आ रहा है, उसका इम्पैक्ट वैल्यू भी ज्यादा है, थोड़ा फ्लैकी है, तो मेरे को उसके हिसाब से जो डिजाइन में जो जो चेंजेस आ रहे हैं, जैसे आपने जोन बोला, तो जोन थ्री में फॉल होगा, जोन थ्री में फॉल होगा तो मेरा सैंड कंटेंट कम हो जाएगा, ठीक है, सैंड कंटेंट कम हो जाएगा, एग्रीगेट बढ़ जाएगा, कोर्स एग्रीगेट। अगर मेरा कोर्सर सैंड है, जोन वन में गया, तो मेरा सैंड कंटेंट बढ़ जाएगा और कोर्स एग्रीगेट मेरा कम हो जाएगा। तो ये जो फाइन ट्यूनिंग है, वो एक बार से, मतलब एक एंटर किया कि ये ऐसी कंडीशन में ये सॉल्यूशन है, इस तरह नहीं रहेगा, आपको फाइन ट्यूनिंग करना पड़ेगा। फिर अगर आपको फाइनेंस, जैसे आपने बोला कि आपके पास एफएम ज्यादा आ रहा है, तो आपको मिनरल एडमिशन ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि सर्टेन फंड्स हैज टू बी रिक्वायर्ड, अदरवाइज वो हनीकॉम आएगा। आप प्लेस तो कर दोगे, लेकिन आफ्टरवर्ड्स क्या होगा कि हनीकॉम उसमें आएगा। तो ये ट्रायल एंड एरर मेथड है कि कोई भी एक डिजाइन डिराव करने से पहले आपको नंबर ऑफ ट्रायल कंडक्ट करने पड़ेंगे। जिस तरह मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैं एक मेरा लाइव एग्जाम्पल आपसे शेयर कर रहा हूँ कि HCC कॉन्क्रीट का एक बार मेरे पास रिक्वायरमेंट आया था इन 2010 में अप्रोक्स। मेरा इतना एक्सपीरियंस भी नहीं था, मैं न्यूअर था, 3-4 साल मेरा हुआ था इंडस्ट्री में, और कस्टमर ने बोला कि आपको, हमको सेल्फ कंपेटिंग कॉन्क्रीट देना है। अब सेल्फ कंपेटिंग कॉन्क्रीट के लिए कोई कोड है ही नहीं, मैंने पहले ही बोला कि यूरोपियन गाइडलाइन से मेरे को कॉन्क्रीट करना है। तो मैंने पूरा यूरोपियन गाइडलाइन पढ़ा, क्या क्या वो सोच रहे हैं, क्या क्या उनका विस्कोसिटी मॉड्यूलस क्या होना चाहिए, उसको एल बॉक्स, जे बॉक्स, रिंग बॉक्स, जितने भी टेस्ट है सारे मेरे को करने पड़ेंगे। ये करने के बाद मैंने, मैडम
इफ यू सरप्राइज, मैंने 21 ट्रायल कंडक्ट किए, मेरे पूरे 10-12-15 दिन चले गए उसमें, डेली में ट्रायल कर रहा हूँ और फाइनल में एक डिजाइन पे पहुंचा कि ये प्रॉपर डिजाइन है फॉर सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट और ये हमने एग्जीक्यूट किया। मैं आपसे नाम भी शेयर करूँ, वन ऑफ अवर प्राइम कस्टमर एट दैट टाइम गणेश हाउसिंग कॉरपोरेशन, उसकी एक साइट है अगर आप देखना चाहो तो, सत्व रेसिडेंसी करके साइट है शांति वन, ये अपना चंद्रनगर के पास जो फर्स्ट साइट है जहाँ पे बीम कॉलम स्लैब पार्किंग का सिंगल शॉट में कास्ट हुआ है सेल्फ कंप्लीट कंक्रीट से, मतलब कंक्रीट जा रहा है, एकदम जा रहा है, कॉलम भी भर रहा है, बीम भी आ गया और स्लैब भी एक साथ कास्ट कर लिया सिंगल शॉट में। 800 क्यूबिक मीटर कंक्रीट हमने सप्लाई किया था गणेश हाउसिंग कॉर्पोरेशन में एट दैट टाइम। राइट राइट, दैट्स अमेजिंग मयूर भाई। सो तो स्टूडेंट्स को भी ये एक चीज समझनी पड़ेगी मयूर भाई कि लाइक बिफोर एनी कंस्ट्रक्शन इज स्टार्टेड एंड उसमें जो भी कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन प्रपोज किया जाए, सबसे पहले उसको लेबोरेटरी में कास्ट करके देखा जाए, उसका टेस्टिंग किया जाए। बिकॉज यू नो कई बार इंटरव्यूज में ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि तमे कास्टिंग करवानू चालू करी दीधू पण तमने 28 दिवस રહીને ખબર પડી કે જે તમે જે લિફ્ટ માં જે તમે કોન્ક્રીટ નાખ્યું હતું 1.5 મીટર નું લિફ્ટ કે 2 મીટર, એના પછી ધ સ્ટ્રેન્થ ઇઝ નોટ અપ ટુ ધ માર્ક, તો પછી તમારે શું કરવાનું? શુડ યુ બ્રેક ધેટ સ્ટ્રક્ચર? ઓર સો યુ નો મતલબ ધીસ ઇઝ અ કન્સિસ્ટન્ટ ક્વેશ્ચન, ઇનફેક્ટ મેં ખુદ કેટલી વાર યે ફેસ કર ચુકી હું। ના ના, યે ક્વેશ્ચન આતા હે મેમ, આપકી બાત સહી હે કે જનરલી સાઇટ પે યે હોતા હે કે क्वालिटी कंट्रोल, आपको प्रैक्टिकली शायद मैं थोड़ा एक स्ट्रक्चर बता दूं क्योंकि अपने लोग सारे स्टूडेंट हैं और बहुत सारे ऐसे भी लोग, किसी ने जॉब साइट पे जॉब किया होगा या तो इंटर्न्स किया होगा कि साइट पे जो भी कास्टिंग होता है, मैं एग्जांपल मेरा एक केस ले लूँ यहाँ का अहमदाबाद मॉल, आई एम शिफ्टेड टू ट्रांसपोर्ट टू अहमदाबाद वन, ये जो आपको मॉल दिखता है वस्त्रापुर लेक के पास, तो आई एम द फर्स्ट पर्सन टू ट्रांसफर फ्रॉम भावनगर टू अहमदाबाद। तो ये मॉल जब बना तो उसका सिंपल एक है कि जब भी कास्टिंग होगा उससे पहले स्टील चेकिंग होगा कस्टमर का, उसमें एग्जीक्यूशन इंजीनियर एंड क्लाइंट है, फील्ड क्वालिटी कंट्रोल इंचार्ज उसमें एंटर करेगा, वो रेसिपी सेट करेगा, कंक्रीट देखेगा, उसका ट्रायल करेगा, जब वो फाइनल साइन करेगा ना आप कंक्रीट पोर होगा, मेरे साइन होने के बाद ही कंक्रीट स्टार्ट होगा वहां पे। तो कंक्रीटिंग तभी स्टार्ट होगा, जैसे मैडम ने बताया कि मैं कॉन्फिडेंट हूँ मेरी डिजाइन पे, तो उससे पहले क्या करना पड़ेगा, तो मेरा एक फेज रहेगा मार्केट में, मतलब कि मेरी साइट पे, लेकिन बैकएंड फेज मेरा रहेगा लैब में जहां मेरा कंटिन्यूअस ट्रायल होता रहेगा और वही ट्रायल मेरे को सिखाएगा कि हर बार कि क्या इंप्रूव करना है, किस तरह से मटेरियल निकालना है, क्योंकि जैसे मैडम ने बोला 1.5 मीटर से ज्यादा हाइट से कॉन्क्रीट डालेंगे तो सेग्रीट हो जाएगा। तो अगर मेरे को ऐसी नौबत है कि मेरे को डालना ही है, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, मेरे को डालना है, मेरे को कॉन्क्रीट थोड़ा फॉर्मुलेट करना पड़ेगा, ऐसा कोइजिव मिक्स बनाना पड़ेगा, थोड़ा हाई स्लम का बनाना पड़ेगा जिससे मेरा सेग्रीगेशन हो ही नहीं वहां पे, ब्लीडिंग ना हो। तो यही पॉइंट पे हम आने वाले अभी कि कंक्रीट मिक्सन हो गया, सीमेंट में जान लिया, वाटर जान लिया, एडमिशन जान लिया, कंक्रीट बना लिया, लेकिन कंक्रीट का परफॉर्मेंस एंड कंसिस्टेंट प्रैक्टिस इज एज वेल एज मच एसेंशियल इम्पोर्टेंट कि मेरा कंक्रीट कैसे बिहेव करेगा। क्लियर? तो मैंने जो इनिशियल बताया था कि जो कंक्रीट की प्रॉपर्टीज को हम चेंज करते हैं तो बहुत सारे नए नए कॉन्क्रीट हम डिजाइन कर सकते हैं। और एंड ऑफ अवर सेशन मैं इसे इस तरह एंड करूंगा कि आप बेसिक कॉन्क्रीट पहले जान लीजिए कॉन्क्रीट क्या है, लेकिन कॉन्क्रीट में जितनी भी क्वालिटी है, जितने भी मार्केट रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आप अलग अलग कॉन्क्रीट बना सकते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल है कि स्टील कंस्ट्रक्शन आपका रहेगा तो आपको कॉन्क्रीट नया कुछ बनाना पड़ेगा। आपका अगर स्ट्रक्चरल एलिमेंट से कोई चैलेंज है, मेरे को कैंटिलीवर लंबा रखना है, हायर कैंटिलीवर पे जाना है, रिपेयर रिहैबिलिटेशन में जाना है, मेरे को डायनेमिक कंक्रीट करना है, मेरे को डेकोरेटिव कंक्रीट करना है, तो मेरा कंक्रीट का क्वालिटी मेरे को चेंज करना पड़ेगा बाय एडिंग मिडल एडमिक्सचर, बाय एडिंग केमिकल एडमिक्सचर और एडिटिव्स के साथ मेरे को बहुत सारे ट्रायल करने पड़ेंगे जिससे मैं अलग अलग कंक्रीट बना पाऊंगा। और फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, अल्ट्राटेक, इन अल्ट्राटेक अवर रेडी मिक्स कॉन्क्रीट डिविजन वी हैव एन नंबर ऑफ कॉन्क्रीट, वी हैव टिपिकल 4 टाइप ऑफ कॉन्क्रीट। स्क्रीन दिख रहा है आपको? इज द परफॉर्मेंस बेस्ड कॉन्क्रीट, यूजेज बेस्ड कॉन्क्रीट, डेकोरेटिव कॉन्क्रीट एंड ग्रीन कॉन्क्रीट। तो अभी तक आपको ऐसा लगता है कि कॉन्क्रीट तो कॉन्क्रीट है, उसमें क्या यार क्या होता है, पर ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। कॉन्क्रीट में बहुत सारी वेरायटी हमने खुद ने डेवलप की है। तो अल्ट्राटेक में फ्री फ्लो कॉन्क्रीट आएगा जो सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कॉन्क्रीट है, हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट आता है, हाई परफॉर्मेंस ड्यूरेबल कॉन्क्रीट आता है,
corrosion resistant मतलब stainless, ये stainless है हमारा brand name है, पर corrosion resistant concrete आता है, hairless stain concrete आता है, then usage base, usage जिस तरह है आपका कोई बंगलो बन रहा है, कोई कॉलम हाई स्ट्रेंथ कॉलम है, छोटा कंक्रीट है, फायर के लिए चाहिए, सेल्फ फिलिंग कंक्रीट मतलब वाटरप्रूफ कंक्रीट एक्वासील वो भी हमारे पास है, डेकोरेशन के लिए कंक्रीट चाहिए तो स्टेम कंक्रीट एंड कलर कंक्रीट इज अवेलेबल विथ अस, ग्रीन कंक्रीट जिसमें लाइटकॉन एंड परवियस कंक्रीट, तो ऑल टाइप ऑफ कंक्रीट्स इज जस्ट मॉडिफिकेशन ऑफ द प्रॉपर्टी ऑफ बेसिक कंक्रीट विथ मिनरल एडमिक्सचर एज वेल एज केमिकल एडमिक्सचर. ओके मैम, ओके फ्रेंड्स, आपका पूरा दो घंटा और पांच मिनट मैंने ले लिया है. यस बोलिए बोलिए फ्रेंड्स, बोलो. हेलो सर, सपोज मैं मेरे को अल्ट्रा हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट बनाना है तो सर एक और तो हमारा रेफरेंस रहेगा ही नहीं क्योंकि इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन भी एम 80 तक का ही है, तो मुझे एम 100 के ऊपर कंक्रीट बनाना है तो हम क्या कर सकते हैं सर? अभी तक जो हम कोड हम मार्केट में आप देखो, आप कोई भी अपने कोई भी आपने कोई साइट देखी जहां पे एम 100 से ऊपर का कंक्रीट है? पहले तो आपने देखा है कोई? नो सर, नो. ओके, तो मैं आपको एक चीज बताना चाहूं कि आप 10 साल पहले चले जाइए बैक एंड में, तो पहले ये कोड भी रिवाइज नहीं हुआ था और उसमें एम 60 तक का ही कंक्रीट था क्योंकि मार्केट की नीड्स नहीं थी, तो कोड भी अपडेट नहीं हुआ था. तो जैसे जैसे हमारे कोड्स बढ़ेंगे, जैसे जैसे मार्केट रिक्वायरमेंट बढ़ेगा, उसी तरह कोड में भी चेंजेस आते रहेंगे. तो ये हमारा जो बाइबल गीता है वो ऐसा नहीं कि एक बार लिख चुके तो इसको फिक्स कर दिया, ये सालाना ये इसमें कुछ ना कुछ अपडेटमेंट आते रहते हैं, अपडेशन आते रहते हैं. करंट सिचुएशन में हमारा जो मैक्सिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट है वो ऑन एन एवरेज एम 80-85 है. फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, इन स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दे आर यूजिंग एक्सक्लूसिव अल्ट्राटेक सीमेंट, इट्स प्राउड फॉर अस, एंड द ग्रेड ऑफ कंक्रीट इज M80-85. तो उससे ऊपर तो अभी तक तो कोई कंक्रीट हुआ नहीं है, तो यू आर राइटली सेड कि एम 100 से ऊपर मेरे को करना होगा, तो मेरे पास कोई गाइडलाइन नहीं है. लेकिन यस, जैसे अगर कोई रिक्वायरमेंट रहेगा, जैसे मार्केट में वो टाइम भी आएगा, तो कोड में भी अपडेट्स उसमें रहेंगे, आने वाले टाइम पे वो ब्रिड्स भी आ जाएंगे. लेकिन अगर मैं करंट प्रैक्टिकल मार्केट की बात करूं, तो मार्केट में मेजोरिटी एम 30-35-40 ग्रेड के कंक्रीट यूज होते हैं, और अगर हमारे मेट्रो की बात करें तो मेट्रो में एम 50 ग्रेड का कंक्रीट यूज हो रहा है, उससे ऊपर कोई कंक्रीट ग्रेड अभी फिलहाल है नहीं मार्केट में प्रैक्टिकली. सर लेकिन हमें सपोज एक प्रोजेक्ट बनाना हो तो कोई ऐसा कोड है जो हम इसको रेफरेंस पे के बेस में ले सकते? यस यस यस, कोड है, मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट. यही कोड का वर्जन है, एक मिनट चालू रखिए. दिख रहा है? यस सर. सेक्शन नंबर 3, अभी हमने जो कैलकुलेशन दिखाई वो सेक्शन 2 ऑर्डिनरी कंक्रीट, मतलब हमने जो आज डिजाइन किया एम 40, इट्स एज पर स्टैंडर्ड ग्रेड, वो स्टैंडर्ड ग्रेड में आता है एम 40. अगर मेरे को 100 का डिजाइन करना होगा तो मेरे को सेक्शन 3 में जाके बहुत सारे टर्मिनोलॉजी चेंज हो जाएगी, उसमें जाके चेंज करना पड़ेगा, लेकिन वो भी अप टू एम 100 है, उसके ऊपर मेरे को जाना होगा. तो मेरे को एम 100 तक के लिए जो भी पैरामीटर है वही मेरे को कंसिडर करके मिनरल एडमिक्सचर बढ़ाने पड़ेंगे. मिनरल एडमिशन मीन्स मेरे को जो मैंने अभी इसमें दिखाया था ना, एक मिनट, ये वाला फ्लैश है, तो फ्लैश में ऐड करूंगा तो मेरा कोई इतना स्टैंड नहीं बढ़ेगा एम 100 के लिए. तो एम 100 के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को एल्युमिनियम सिलिकेट ऐड करना पड़ेगा, उसका डोजेज बढ़ाना पड़ेगा. केमिकल एडमिशन भी मेरे को ग्लिनियम के ऊपर जाना पड़ेगा. तो अगर मैं ये हिट एंड ट्रायल करूंगा तो डेफिनेटली आई अचीव. और प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊँ, हमने हमारे आरएमसी में 110 MPa तक का स्ट्रेंथ अचीव किया है, फॉर योर इन्फॉर्मेशन, 110 MPa, लेकिन वो एग्जीक्यूट नहीं किया है हमने कहीं पे भी. यस वसु, यू कैन गो अहेड विद योर क्वेश्चन. वसु? यस मैम, एम आई ऑडिबल? यस वसु, यू आर परफेक्ट. सर आई हैव अ क्वेश्चन कि अगर मेरे एग्रीगेट है तो उसका वाटर एब्जॉर्प्शन ज्यादा है और मेरा स्लम भी लो है, ठीक है, तो और मुझे वाटर सीमेंट रेशियो भी उसमें लो ही रखना है, तो सर उसके लिए कोई एडमिक्सचर है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? परफेक्ट, आपने दो तीन क्वेश्चन एक साथ पूछ लिए, मैं आपको बताऊं. यस यस, आई गॉट इट, गॉट योर क्वेश्चन. आपने मेरे को दो तीन क्वेश्चन एक साथ पूछ लिए. आपने ये बोला
सबसे पहले कि मेरा वाटर एब्जॉर्प्शन ज्यादा है बराबर एग्रीगेट का, तो अगर वाटर एब्जॉर्प्शन ज्यादा है तो उतना पानी आपको ऐड करना ही पड़ेगा पहली बात। अगर आपका स्लम कम आ रहा है, आपका वाटर एबिलिटी कम आ रहा है, तो यू गो फॉर हायर टाइप ऑफ एडमिक्सचर। आपने जो अभी बोला उसके हिसाब से आप SNF मीन्स सल्फोनेटेड नेफ्थालीन फॉर्मलडिहाइड ये एडमिक्सचर यूज करते हो या PC यूज करते हो, तो आपको ग्लेनियम में जाना पड़ेगा। मतलब आपका एक लेवल यहाँ पे क्लोज हो चुका है कि आपको मिनरल एडमिक्सचर नहीं बढ़ाना है, आपको आपका केमिकल एडमिक्सचर अपग्रेड करना है। तो नाउडेज मार्केट में ग्लेनियम बेस्ड एडमिक्सचर मिलते हैं जो 0.3 वाटर सीमेंट रेशियो में वर्क करते हैं, 0.3, 0.28 इन HCC कॉन्क्रीट 0.2627 वाटर सीमेंट रेशियो रहता है। एंड डिस्पाइट ऑफ दैट आप गूगल में भी सर्च मार लीजिए कि वाटर सीमेंट रेशियो कम होता है तो भी HCC कॉन्क्रीट आपको पानी जैसे दिखता है, प्योर पानी फ्लो हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा है कि ये तो पानी जा रहा है, सीमेंट का स्लरी जा रहा है, बट नॉट फ्रेंड्स। करंट उस केस में वाटर सीमेंट रेशियो 0.26 होता है और एडमिशन के चलते ही हम इतना स्लम अचीव कर पाते हैं। आई होप मैंने आपके क्वेश्चन का प्रॉपर आंसर दिया। वसु आई यू सर, मेरा एक और क्वेश्चन है कि हम पॉलीमर को एडमिक्सचर मतलब उसकी जगह पे यूज कर सकते हैं, तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट होगी कि कैसे केस में हम पॉलीमर यूज कर सकते हैं एज अ एडमिक्सचर एज अ बाइंडर? कौन से पॉलीमर सर? मतलब अगर बाइंडर मुझे बाइंडिंग स्ट्रेंथ अच्छी चाहिए तो उसके लिए पॉलीमर तो लगता है, तो सर उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या होगी कि मतलब पॉलीमर हम कब यूज करेंगे और कौन सा यूज करेंगे? अच्छा, ग्रेट क्वेश्चन। उसमें ऐसा है फ्रेंड्स कि OPC सीमेंट, पहले मैं आपको बताऊं कि अगर मेरे को M40 M50 तक कंक्रीट करना है ना, तो मेरे को कोई पॉलीमर्स कोई मिनरल एडमिशन की जरूरत नहीं होती। आइडियली हम कर सकते हैं इफ एम से स्पेसिफिक और अल्ट्राडेक, क्योंकि हमारे सीमेंट का स्ट्रेंथ ज्यादा है। लेकिन अगर तुमको लग रहा है कि नहीं मेरे को हाई स्ट्रेंथ में जाना है, मेरे को मेरा स्ट्रेंथ बढ़ाना है, परफॉर्मेंस बढ़ाना है, मतलब आपने जो पॉलीमर बोला वो टर्मिनोलॉजी टेक्निकली है हाई परफॉर्मेंस कॉन्क्रीट, तो मेरे को मेरा कंक्रीट का परफॉर्मेंस बढ़ाना है बराबर, तो उसमें मेरे को पॉलीमर्स ऐड करने पड़ेंगे। पॉलीमर्स, उसको पॉलीमर्स बोले उससे बेटर हम बोलेंगे कि मिनरल एडमिक्सचर, और हम बोलेंगे रेक्रॉन। अगर आप जो बोल रहे हैं वो रेक्रॉन भी ऐड कर सकते हैं हम, तो वो कितने ऐड करने हैं वो हमारे ऊपर है। कोर्ट ने हमको 10% का लिमिट दिया है कि आप 10% सीमेंटिशियस मटेरियल बढ़ाइए, और दूसरा कैपिंग दिया है जो आपने कोर्ट में देखा था के फ्लैश का एक स्पेसिफिक लिमिट है, 30% से ऊपर नहीं जा सकते, सिलिका फ्यूम 25% से ऊपर नहीं जा सकते, GGBs 50% से ऊपर नहीं जा सकते। तो हम ये ट्रायल, मैंने बोला कि कंक्रीट में डिजाइन ऐसा सिंपल कैलकुलेशन नहीं है कि आपने इतना डाला तो आपका डिजाइन हो गया, आपको ट्रायल करने पड़ेंगे। अगर आपके क्वेश्चन का आंसर मैं दूँ तो मेरे को ऐसा लगे कि अगर मैं 15% डालता हूँ तो मेरे को एक्स परफॉर्मेंस मिला, नहीं आई एम नॉट सेटिस्फाइड विद दिस परफॉर्मेंस, तो मेरे को 15 से 16 डालना पड़ेगा, 17 डालना पड़ेगा, लेकिन सर्टेन लिमिट गिवन बाय कोड कि उससे ऊपर मैं जा नहीं सकता हूं। तो हिट एंड ट्रायल करोगे तभी आपको पता चलेगा। ओके, ठीक है। यस सर। मयूर भाई, यस सर, आपने बताया ना कि हाँ वसु गो अहेड। सर आपने बताया कि अगर 35% परमिशन देना है कि हम फ्लाई से रिप्लेसमेंट कर सकते हैं, तो जनरली एडमिक्सचर का रिक्वायरमेंट ऐसा होता है कि अगर हम सुपर प्लास्टिसाइजर डालते हैं तो उसमें ऐसा स्पेसिफिकेशन होता है कि सर हम 0.2% सीमेंट के वेट से डालते हैं, तो सर उसमें मतलब 35% डिस्कंट्रोल करने का कि सिर्फ जो 65% बचा है सीमेंट का तो हम उसके वेट पे हमें एडमिक्सचर डालना होगा? नो, आपका क्वेश्चन बहुत सही है। सीमेंटिशियस मटेरियल के ऊपर परसेंटेज होता है एडमिक्सचर का। वैसे मान लीजिए कि मेरा 450 केजी सीमेंट से मटेरियल है जिसमें 400 केजी सीमेंट है एग्जांपल एंड 50 केजी फ्लाइश है, तो मेरा एडमिक्सचर जो डोजेज है वो सीमेंटेशियस मटेरियल का होगा, मतलब 0.8% ऑफ 450 केजी, समझे? अगर मैं 1% गिनता हूँ, जो तुम्हारा क्वेश्चन ऐसा है कि अगर मैं 1% डालता हूँ तो 1% फॉर वॉट, सीमेंट और सीमेंटेशियस मटेरियल, तो सीमेंटेशियस मटेरियल मीन सीमेंट प्लस मिनरल एडमिक्सचर। अगर मेरा 450 केजी सीमेंटेशियस मटेरियल है, 1% डोजेज है, इट मीन 4.5 केजी पर क्यूबिक मीटर मेरा एडमिक्सचर जाएगा। ओके सर, आई गॉट इट। ओके,
Right. So, Vasu, hopefully all your questions are answered. Mayur bhai, just one question from my end. कि अगर हम ये नए कोड की बात करें तो ठीक है, इसमें जो मिनरल एडमिक्सचर्स अलाउ किया है तो कोड, लेकिन ये बिल्कुल साइलेंट है कि कौन से टाइप का फ्लाई ऐश यूज करना है, क्लास सी, क्लास एफ, या वी कैन इवन गो फॉर बॉटम ऐश और पॉन्ड ऐश? ग्रेट ग्रेट क्वेश्चन मैम, आई एक्सपेक्ट कि कोई ये पूछे मेरे को, क्योंकि अभी तक मैं इसके ऊपर साइलेंट था, मेरे को था कोई ना कोई पूछेगा, थैंक्स आपने पूछ लिया मैडम। इसके ऊपर भी गवर्नमेंट का है, मतलब एक स्पेसिफिकेशन है कि आपका फ्लाई ऐश आप वही यूज कर सकते हो जिसका लाइम रिएक्टिविटी मिनिमम 4.5 एमपीए है। मैं कोई भी फ्लाई ऐश यूज कर सकता हूँ, कंडीशन मेरा लाइम रिएक्टिविटी 4.5 आना चाहिए। ओके, उससे कम रहेगा तो वो पोजोनेट इफेक्ट नहीं करेगा। ओके, ये पहला कैपिंग है। अच्छा, ये पहला कैपिंग। दूसरा कैपिंग है 34% रेसिड्यू मेरा आना चाहिए 45 माइक्रोन के ऊपर, उससे ज्यादा नहीं। मयूर भाई एक बार रिपीट करिए, कितना रेसिड्यू आना चाहिए? 34 से ऊपर ज्यादा नहीं आना चाहिए, 34% रेसिड्यू अलाउबल है। जो परसेंटेज है वो 34% से अप नहीं जाना चाहिए। यस, एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि अगर मैं कोई, मेरे पास फ्लैश आया और मैंने फ्लैश को 45 माइक्रोन में इंसर्ट किया, 100 ग्राम मैंने सैंपल लिया, उसको मैंने वॉश आउट किया उसमें, और मोर देन 50 ग्राम मटेरियल उसमें रिटर्न रह गया, तो वो फ्लैश मेरा रिएक्शन करेगी ही नहीं, वो फ्लैश मेरे को काम की है ही नहीं। उसका भी स्पेसिफिकेशन है कोड में, राइट, कोड में 1489 में आपको मिल जाएगा वो। ओके, एंड मतलब केमिकल एनालिसिस तो करवाना जरूरी रहेगा, कि वो जो एक होता है ना कि भी द रेशियो ऑफ सिलिका एल्यूमिना, एंड करना ही पड़ेगा। राइट। यानी मयूर भाई, अगर मैं सम अप करूं तो अगर ये तीनों क्राइटेरिया, अगर द परसेंटेज ऑफ सिलिका एल्यूमिना एंड कैल्शियम इज मोर देन 70%, एंड अगर द रेसिड्यू इज नॉट मोर देन 34%, एंड द लाइम रिएक्टिविटी इज 4.5, तो हम वो फ्लाई ऐश इज क्वालिफाइड टू बी यूज्ड एज अ रिप्लेसमेंट ऑफ सीमेंट इन कॉन्क्रीट, राइट? राइट। ओके मैडम, आपको बताओ, अभी जो फ्लाई ऐश मार्केट आ रहा है, एक चीज का एडिशन करना चाहूंगा जी। आज से 15 साल पहले गवर्नमेंट में जो फ्लाई ऐश आती थी ना, जो अपना थर्मल कॉल से, थर्मल प्लांट से, तो वो फ्लाई ऐश कोई प्रोसेस नहीं थी, और सरकार ऐसा बोलती थी कि आप फ्लाई ऐश ले जाओ, उठाने का पैसा हम आपको देंगे। आपको खाली बता रहा हूँ, आज से 15-20 साल पहले की बात, 2002-2003 की, बराबर, मैं कॉलेज में था उस वक्त की ये बात है, राइट? और ऐसा है कि गवर्नमेंट आपसे चार्ज दे रही है कि भाई ये मटेरियल उठाओ, और आप ये मटेरियल उठा दे उसका भी हमको पैसा दो। तो हम जो फ्लाई ऐश एक्सचेंज करते हैं, जो भी कस्टमर लेता है, जो बहुत सारी फ्लाई ऐश कंपनी है जो फ्लाई ऐश लेती है, उसको प्रोसेस करती है, दे आर प्रोसेसिंग फ्लाई ऐश। अगर मैं हमारे प्लांट की बात करूँ, GCW गुजरात सीमेंट वर्क्स हमारा प्लांट है, वणाकपुरी हमारा प्लांट है जो सबसे नजदीक है यहाँ पे, तो वहाँ पे तो थर्मल प्लांट से बाजू में, तो वहाँ से हम फ्लाई ऐश लेते हैं, प्रोसेस करते हैं, देन आफ्टर उसका जो सर्टेन रिएक्टिविटी आना चाहिए वो करने के बाद हम उसको सीमेंट में ऐड करते हैं, अगर PPC सीमेंट बनाना है तो नावडेज जो भी फ्लाई ऐश आ रही है उसको आप टेस्ट एक बार जरूर करवा सकते हो, लेकिन ये श्योरिटी रहती है कि पहले जो फ्लाई ऐश आती थी वो प्रोसेस नहीं थी, फिर वो पॉन्ड ऐश हो या आपको जो डायरेक्ट आपके बल्क में फ्लाई ऐश आई हो, तो वो आप प्रोसेस नहीं कर पाते थे पहले, अब सारा प्रोसेस कर दिया जाता है, तो जो फ्लाई ऐश आपके पास आती है उसका सर्टिफिकेट भी आता है। अब हम कोई भी फ्लाई ऐश परचेज भी करते हैं मार्केट में, हमारे RMC में भी आता है, तो मैन्युफैक्चरर उसका टेस्ट सर्टिफिकेट आता है उसके साथ कि सर मेरा लाइम रिएक्टिव इतना है, मेरा रेसिड्यू इतना है, ये पूरा डेटा उसमें लिख के आता है, और आपको इसको उसको क्रॉस चेक भी कर सकते हो। राइट मयूर भाई, वेल सेट। सो बिकॉज ये बहुत जरूरी चीज है जानने की, क्योंकि एक्चुअली आप जब भी अगर एक स्टूडेंट या एज अ फैकल्टी कोई भी अगर फ्लाई ऐश मांगने जाता है, तो सबसे पहले थर्मल पावर प्लांट वाला यही बोलता है कि भाई तुम मेरा पॉन्ड ऐश उठा के ले जाओ। हम चाहते हैं कि हमको इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर फ्लाई ऐश मिले, लेकिन वो ESP फ्लाई ऐश तो ऑलरेडी उसका डाइवर्टेड होता है सीमेंट प्लांट में,
तो मतलब बट यस वन कैन ट्राई विद पॉन्ड एश और बॉटम एश आल्सो राइट यस यस और मैम एडिशन में ये कहना चाहूंगा कि सिंस आई एम बिलोंग्स टू एलडी और हमारा वर्क ऐसा है आप भी बहुत अच्छी मतलब तरीके स्टूडेंट को अपने को समझाना है बताना है तो आपको कोई भी मटेरियल की जरूरत पड़े अपार्ट फ्रॉम सीमेंट कोई भी मिनरल एडमिशन कोई भी केमिकल एडमिशन आपको सिलिकेट चाहिए जीजीबीएस चाहिए तो आपको प्रोसेस मटेरियल मिलेगा फ्रॉम अवर साइड मैं उसको अरेंज करवा दूंगा आपको विद सर्टिफिकेट तो आप जो भी ट्रायल करो उसका कंक्लूजन पे आ सकते हो आपको ट्रायल करो तो उसके सैंपल्स और सारे हमारे पास कॉन्टेक्ट होते हैं और हमारा एक मार्केट में इतने टाइम से हमारा भी होल्डिंग होता है तो आपको कोई भी इसमें चार्ज भी नहीं लगेगा आपके पास मटेरियल पहुंच जाएगा कोई भी राइट दैट्स अ बिग सपोर्टिंग स्टेटमेंट फ्रॉम योर एंड ओके सो स्टूडेंट्स डू यू एनीबॉडी हैज एनी क्वेश्चन अदरवाइज वी वुड लाइक टू रैप अप बिकॉज़ हमने मयूर सर का भी यंग डिपार्टमेंट अ बिग बिग I mean, thanks to you, के you know time and you have given us such valuable insight. And जिस तरीके से आपने समझाया है, I believe के exactly students को you know हम basics दे सकते हैं. But जब एक बंदा company से आता है, तो वो better insights दे सकता है. Looking into the condition you face. So it was really wonderful, and I believe that students would have the same. पहले या मयूर भाई हम आपको छोड़े उसके पहले हम एक group photo लेना पसंद करेंगे. So I would request that everybody will switch on their video for just 2 minutes. But for your feedback on the lecture. Please raise your hands. The voice is great. Anybody from my... Oh, I mean to say... Are you able to hear me? Ma'am, your voice is not clear. Sorry, maybe there is some network issue. मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आप इससे कोई verbal feedback देना चाहेगा मयूर भाई के लिए please raise your hands. Guys, am I audible? Yes, yes, ma'am. Hello, guys. जिसको verbal feedback देना है, वो भी आप दे सकते हैं. आपके सेशन में खतरनाक वाला मजा आया और मस्त लगा सब नॉलेजेबल सब जानने को मिला सर ये डिजाइन का और सब काफी अच्छा जानने को मिला हमको कुछ आइडिया नहीं था इतना आपने बताया तो ऐसा अच्छा नॉलेज मिला Yes, Dhruvin.
Dhruvin, go ahead. और सर lots of query थी हमारे माइंड में आज सर आपका ये सेशन अटेंड करके वो query भी हमारी सब सॉल्व हो गई है इसलिए सर जबरदस्त ये सेशन था सर बहुत अच्छा थैंक यू और कोई इम्प्रूवमेंट पॉइंट्स हो तो भी बताना कि और एक पर्सनली मेरे हेड से ऐसा है कि डिजिटल आई एम नॉट वेरी मच कंफर्टेबल विद डिजिटल क्योंकि जो आई टू आई कनेक्ट होता है उससे हम बहुत अच्छा कर पाते हैं अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू कोविड हमको डिजिटल का सहारा लेना पड़ रहा है लेकिन आई एम श्योर एक बार फिर से हम मिलेंगे जब मैं आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दिखाऊंगा हमारे RMC प्लांट में इट्स माई कमिटमेंट Yes, Mayur bhai, wo I think, Mayur bhai, am I audible? Yes, ma'am, yes. Yes, Mayur bhai, I think wo definitely karna padega. Jis tarike se sab students feedback de rahe hain, one thing is for sure, okay, the things are absolutely clear to them and they have thoroughly enjoyed. In fact, everybody is saying me that, the session was nice, unko kafi kuch naya janne ko mila hai. And actually, Mayur bhai, wo hi purpose tha. And that is why, main aapka itna consistently follow-up kar rahi thi ki please kaise bhi karke ye lecture ko materialize karaiye. Taki, because students bhi bahut zyada need mein hai, faculties bhi bahut zyada need mein hai ke koi expert from company aake de. So yes, Mayur bhai, aapne full justice kiya hai is expert lecture ko. And we all had a great insight into the concepts of mixed design. And yes, हालांकि आपने commit कर दिया है मयूर भाई, but yes, अगर आप in house आके live दिखा पाएंगे, तो that would be like cherry on the cake. Yes, हम कर लेंगे. हमारी lab है, LDK lab, मेरी lab है. In fact, मैं कल lab में गया था, तो मैंने experience share किया था मेरी team से कि 8 से 15-16 साल पहले मेरे को याद है कि मैंने खुद यहाँ पे 72 cube cast किए थे. Oh my God. Okay. उसके बाद हम ग्रुप फोटो लेके आई थिंक वी शुड रिलीज मयूर भाई यस तेजा गो अहेड यस मैम यस थैंक यू सर मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि अभी क्या है आपने ऐसा हमें पढ़ाया ना कि कोई भी टीचर है ना तो उसकी जो पढ़ाने की वो मेथड है उसको रिलेटेड अच्छी होती है और जो कोई भी कंपनी में है तो उसको ऐसे पढ़ाने का कोई ऐसा मौका नहीं मिलता यानी कि कोई ऐसी मेथड भी प्रॉपर नहीं होती लेकिन सर आज आपने पढ़ाया तो बिल्कुल ऐसा लगा ही नहीं कि कोई कंपनी से आकर यानी कि कोई मैनेजर है या कोई कुछ ऐसा ऑकवर्ड नहीं लगा और फ्रीली माइंड से हम पढ़ रहे थे और फिर बिंदास मौज में पढ़ रहे थे थैंक यू सो मच सर एंड वेरी थैंक यू टू पूनम मैम के जिसने हमें अपॉर्चुनिटी दी थैंक यू मैम थैंक यू और मैडम आप सबको बता दूं कि मैडम बहुत रिगरस फॉलो अप कर रहे थे पर ड्यू टू जिस तरह हम जॉब कर रहे हैं तो हमारे भी बहुत सारे टास्क होते हैं तो नहीं निकाल पाते थे टाइम तो मैडम का फॉलो बहुत टाइम से था लेकिन फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली आज ही हम उसको कर पाए लेकिन इट्स माय कमिटमेंट मेरा जो आपने बताया तेजा ने मिस्टर तेजा ने जो बताया कि हम कर रहे लेक्चर्स तो मैं आपको बताऊं कि बहुत सारी कॉलेजेस है जिसमें हमारे लेक्चर्स होते हैं फुल डे के जिसमें 2-3 आवर हमारा थ्योरी रहता है जिस तरह अभी था और 3 आवर हमारा लाइव डेमोन्स्ट्रेशन रहता है बहुत सारी कॉलेज है अहमदाबाद में जिसमें हमारे डेमोन्स्ट्रेशन हो चुके हैं PDPU में 2 से 3 बार हो चुका है AIT में हुआ GSET में हुआ GPRE में हुआ है बहुत सारे VGEC में हुआ है तो बहुत सारे कॉलेज में हमारे लेक्चर्स होते हैं आफ्टर कोविड इज फर्स्ट सेशन और टुमारो सेकंड सेशन एट LDRP कॉलेज उसमें भी हम करेंगे इस तरह स्टूडेंट के लिए थैंक यू मयूर भाई एंड नाउ आई विल जस्ट रिक्वेस्ट ऑल द स्टूडेंट्स टू प्लीज स्विच ऑन योर वीडियोस फॉर अ व्हाइल सो दैट वी कैन क्विकली टेक अप दिस group photo as a very good memory and Mayur bhai on behalf of department main wapas bolungi we'll be really looking forward to your session not one I believe ke ab se ye jo bond shuru hua hai ye lambe time tak chale so and hame jitni opportunities aap se interact karne ki milegi that would be really good so yes guys please switch on your videos and we'll quickly take a screenshot I think Bansal sir is going to help me out in doing that Yes.
one second, large. Yes. Thank you all. Thank you all very much. You all can switch off it. Switch it off now. Switch off your videos. So Mayur Bhai, once again, very, very, very big thanks to you for sparing your valuable time. And aapne itna elaborately hame sabko explain kiya. And matlab, you know, jitna possible ho sake aapne, kyunki wahi chinta thi ki 2 ghante mein mix design kaise samjhaya jayega. But still, I personally feel ki you have done complete justice. सारे फीचर्स समझाए हैं स्टार्टिंग फ्रॉम द बेसिक्स और फिर इनको आप कॉन्क्रीट मिक्स डिजाइन में जिस तरह से लेकर गए हैं सो दैट इज रियली कमेंडेबल सो मयूर भाई थैंक यू वेरी मच एंड यस हम आगे भी आपको परेशान करेंगे सो प्लीज प्लीज डू हेल्प अस व्हेनेवर रिक्वायर्ड यस ओके मैम यस थैंक यू एंड मयूर भाई मैं एक फीडबैक आपसे भी शेयर करूंगी यू नो जस्ट योर फीडबैक ऑन द लेक्चर सो प्लीज वो मुझे बाकी जितने भी पेपर फॉर्मेलिटीज है मैं आपको ईमेल करती हूँ मयूर भाई ओके यस ओके एंड स्टूडेंट्स प्लीज फिल द फीडबैक फॉर्म मेरे को उसके लिए आपको रिक्वेस्ट ना करना पड़े सभी लोग फीडबैक फॉर्म फिल कर दीजिए प्लीज थैंक यू ऑल यू ऑल कैन लीव थैंक यू मयूर भाई यस बाय बाय मयूर भाई